कि इस वेब कॉन्फ्रेंस में मैं डॉक्टर अवनीश पांडे आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। जितने भी दर्शक इस कार्यक्रम को फेसबुक पर लाइव देख रहे हैं, मैं आप सभी का भी हार्दिक अभिनंदन करता हूं। कार्यक्रम को प्रारंभ करते हुए मैं इष्ट देव भगवान धन्वंतरी की आराधना के साथ इस कार्यक्रम को प्रारंभ करता हूं। आप लोग अपने स्थान पर सीधे बैठकर ईश्वर को याद करेंगे, भगवान धन्वंतरी को याद करेंगे, स्मरण करेंगे। नमामि धन्वंतरिमादिदेवं सुरासुरवंदित पाद पद्मं लोके जरारुक भय मृत्युनाशं दातारमीशं विविधौषधीनां न त्वं कामये राज्यं न स्वर्गं न पुनर्भवं कामये दुःख तप्तानां प्राणिनामार्तिनाशनम्। यह कार्यक्रम हमारे राष्ट्रीय संगठन सचिव डॉक्टर अशोक कुमार वाशरने भाई साहब की प्रेरणा से संचालित हो रहा है। भाई साहब को प्रणाम करते हुए मैं कार्यक्रम को प्रारंभ करता हूँ। इस कार्यक्रम के संयोजक एवं राजकीय आयुर्वेदिक कॉलेज वाराणसी, राजकीय स्नातकोत्तर आयुर्वेद महाविद्यालय वाराणसी के असिस्टेंट प्रोफेसर कौमार वृत्त विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर आशीष कुमार गहराई सर का मैं आह्वान करता हूं कि सर कृपया आज के कार्यक्रम को प्रारंभ करते हुए आप अतिथियों का एवं हमारे श्रोतागण का स्वागत करें। डॉक्टर आशीष कुमार गहराई सर। थैंक यू डॉक्टर अवनीश पांडे जी, सभी को नमस्कार। डॉक्टर नून टू एवरीवन, ऑन बिहाफ ऑफ आरोग्य भारती आई कॉर्डियली एंड रेस्पेक्टफुली वेलकम यू टू ऑल अवर रेस्पेक्टेड गेस्ट्स, डिस्टिंग्विश्ड स्पीकर्स, मेंबर्स ऑफ आरोग्य भारती एंड ऑल द पार्टिसिपेंट्स इन द वेब कॉन्फ्रेंस। Today is the second day of web conference on pediatric healthcare through Ayurveda. Ayurveda is a science and art of life, and there are 8 branches of Ayurveda. Ashtanga Ayurveda, Kumarabhitta is one of the important branch of Ayurveda. Kumarabhitta is also called Ayurvedic pediatrics. Regarding the child healthcare, description is available in ancient texts like Charak Samhita, Sushruta Samhita, Ashtanga Sangraha, Ashtanga Hridaya, Kashrut Samhita, etc. The preventive healthcare, matlab in Ayurveda, principles, disease preventive principles and disease treatment principles mentioned in ancient texts, in the ancient acharyas, are also applicable in the present era also. Though modern pediatrics has been developed so much, there are many vaccines has been developed, but you can see the gatherings in the IPD, OPD of pediatric OPD in the hospitals. So we cannot prevent the all diseases by vaccines. We have to increase the immunity of the children. We have to increase physical, mental strength. And also we have to adopt several measures to prevent diseases. We have to change the lifestyle. We have to change the food habits. Also, if we see the present population, approximately 37% of Indian population are in between the age group of 0 to 18 years. So children constitutes 1/3 of Indian populations. And today's children are the citizen of tomorrow. So children are the asset of nation. Children are the future of the nation. We have to take care of them. We have to increase our immunity. We have to take several measures to increase their physical, mental strength. We have to change their lifestyle. And by different methods, we have to take them to the future life. So in the future, they will be healthy and appropriate.
चिल्ड्रन आर इनिशियली एंटी एक्शन इफ वी कुड प्रिवेंट देम फ्रॉम डिफरेंट डिजीजेस बाय अडॉप्टिंग द डिफरेंट मेथड्स डिस्कवर्ड आयुर्वेदा इंक्रीजिंग इम्यूनाइजेशन इम्यूनाइजेशन इंक्रीज द इम्यूनिटी ऑफ द चिल्ड्रन इफ वी इंक्रीज द फिजिकल स्ट्रेंथ मेंटल स्ट्रेंथ इफ वी इंक्रीज देयर मेमोरी पावर एंड बाय सिंपल मेथड्स वी हैव टू मेक देम स्ट्रांग एंड वी हैव टू मेक देम एप्रोप्रिएट फॉर द फ्यूचर लाइफ So different aspects of the child health care, some of the aspects has been discussed in previous day, yesterday बहुत सारी चीज़ डिस्कस हुआ है और हम लोगों का जो कल का जो कार्यक्रम सफल रहा है आज भी some important topics will be discussed today and today our chief guest is Professor MLB Bhatsar, Vice Chancellor of KGMU Lucknow. Welcome to you sir. And to welcome our special guest, Sri Bhaminikant Mishra ji, Yoga Guru. Importance of yoga in school-going children will be explained by you. Welcome to you, sir. I want to welcome Dr. Ashok Kumar Basne, sir. You are the National Organizing Secretary of Arogya Bharati. Welcome to you, sir. I want to welcome Dr. Indranil Basu, President Arogya Bharati Kasipant. I want to welcome Dr. G.P. Awasthi ji, Vibhag Pramukh, Arogya Bharati Vindhyanchal Vibhag. I want to welcome Professor D.N. Mishra sir, former head department of Kumar with the State Ayurvedic College Lucknow, and malnutrition and diet for children will be explained by you. You are a great academician in the field of Kumar with the book written by you. Textbook of Kumar Vidya is well-known book. All the students, BMS students, follow your book. You pass the BMS examination. Not only students, we the teachers also follow your book to teach the students. So, thank you, sir, for being with us today. Welcome to you, sir. I want to welcome Professor Mithilesh Verma, Head Department of Kumar Vidya, State Ayurvedic College, Lucknow. Significance of Sannabhasana in current scenario will be explained by you. You are the pioneer in the field of gold therapy, Subarnabhasana. That's because though Subarnabhasana is mentioned in the Kashyapa in thousands years back, but in the last 2 to 3 years, in all government Ayurvedic colleges under the initiation of you has been started. Several camps have been organized, but for the last 2 to 3 months it has been interrupted. But it was the great initiation of you. Welcome to you, sir. I want to welcome Dr. Prasanna Gupta ji, Head Department of Kumar Vidya, Government Ayurvedic College, Raipur. And you are also the National Executive Member of Arogya Bharati. You are a dynamic personality in the field of Kumar Vidya. Welcome to you. How we can enhance intelligence in children through Ayurveda, it will be discussed by you. And to welcome Dr. Ruchi Tiwari, Assistant Professor, Department of Kumar Vidya, Government Ayurvedic College, Varanasi. You are a very successful Ayurvedic pediatrician in Varanasi. And effect of modern technology in child health care will be explained by you. So all the topics of today is very relevant with the current scenario in the current era. And I think all the participants will be benefited with this program. Again, I want to welcome all our guests, speakers, and participants. And thanks to all the participants for joining us in the Zoom app and Facebook. And thank you. And we want to start the program without. In a delay, so I am to hand over the mic to Abhinesh Pandey ji to start the program. Thank you. बहुत बहुत धन्यवाद सर आपको हमारे मुख्य अतिथियों हमारे श्रोताओं आप सभी का स्वागत करने के लिए मैं स्वागत करना चाहता हूँ आरोग्य भारती काशी प्रांत के सचिव डॉक्टर
सुनील कुमार मिश्रा सर का, आप भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, डॉक्टर वीरेन सर का, डॉक्टर देवकीनंदन शर्मा सर, आप भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, और ऐसे कई गणमान्य लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मैं आप सभी का इस कार्यक्रम में हृदय से स्वागत करता हूँ। कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं ज़्यादा समय न लेते हुए अपने आज के अपने मुख्य वक्ता, हमारे विशिष्ट अतिथि भी हैं, योग गुरु श्री भामिनीकांत मिश्र जी, मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं सर। और योग का बच्चों में क्या महत्व है, बच्चे योग को कैसे अपनाएं, कैसे स्ट्रेस फ्री रह सकते हैं, इस विषय पे आप अपने विचार रखेंगे। योग गुरु श्री भामिनीकांत मिश्र जी, आपका हार्दिक स्वागत है, अपने आप को अनम्यूट कर लीजिए। हरिओम जी, सभी गणमान्य लोगों को हरिओम, सभी पूजनियों को मेरा प्रणाम। आज का टॉपिक है मेरे लिए जो है इम्पोर्टेंस ऑफ योगा इन स्कूल गोइंग चिल्ड्रंस। स्कूल तो हम लोग की भाषा में जिसको विद्यालय हम लोग कहते हैं, विद्यालय इज द प्लेस ऑफ नॉलेज एंड विजडम। नॉलेज, द नॉलेज इज गेन्स फ्रॉम द बुक। विजडम तो आजकल के स्कूल से लगभग लैक कर रही है वो एजुकेशन विजडम की, लेकिन नॉलेज जो है ये हमें मिलती है स्कूल में। लेकिन जो पहले, सबसे पहले जो व्यवहारिक शिक्षा, जो मन और मस्तिष्क के व्यवहारों को जो परिष्ठित करती है, ये शिक्षा जो है वो हम लोगों को चाहिए, जो हमारे मन को, हमारे मस्तिष्क को जो परीक्षित करे, वो शिक्षा हमें चाहिए। और उस शिक्षा के लिए सबसे पहले जो रिस्पॉन्सिबल पर्सन है एक चाइल्ड को लाने में, एक बच्चे को लाने में, वो है द मदर्स वूम, द फर्स्ट स्कूल। तो पहला स्कूल है हम लोगों का, वो है द फर्स्ट स्कूल है, वो हमारी मदर्स वूम का है, माँ के गर्भ का। तो पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ये है माता और पिता की। ये माता पिता जिस बच्चे को लाना चाहते हैं इस संसार में, उन लोगों की बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो लोग किस प्रकार का सीड्स, किस प्रकार का बीज वो लोग बोना चाहते हैं इस धरती पर। वो थॉट सबसे पहला होता है, जो थॉट एक अच्छे व्यक्तित्व को, एक होमोजेनियस पर्सनैलिटी को, एक होलिस्टिक अप्रोच को रखते हुए वो लाने की कोशिश कर रहे हैं। पहली शिक्षा जो है वो मदर्स वूम में, वो माँ का संस्कार, माँ जो देती है अपने बालक को, ये सबसे इंपॉर्टेंट होती है। जैसी पहले दिन उसने कंसीव करने के बारे में सोचा और उसने डिस्कस किया अपने पार्टनर से, उसी दिन से बच्चे की शिक्षा शुरू हो जाती है। क्योंकि सबसे पहले जो सीड्स आपको प्लांट करनी है, जो प्लाव करनी है, उस सीड्स के लिए आप दोनों लोग कितने तैयार हैं और क्या लाना चाहते हैं संसार में, जो थॉट आपका है, ये थॉट बहुत इंपॉर्टेंट है आज के परिवेश में। जो हमारी सनातनी व्यवस्था रही है, हमारे यहाँ विवाह के बाद जो बच्चे को लाने की जो एक प्रोसेस था, वो एक रिचुअल था, और उस रिचुअल के थ्रू हम लोग एक आत्मा का आवाहन करते थे और उस आत्मा को यहां पर धरती पर लाने की हम लोगों की कोशिश रहती थी। योग ये कहता है कि सबसे पहले रिस्पॉन्सिबल जो है वो माँ है, जो उस बच्चे को अपने गर्भ में लाना चाहती है, एंड द फादर इज द इक्वल रिस्पॉन्सिबल पर्सन फॉर दैट। ये दोनों मिलकर के जब एक अच्छे स्वस्थ बालक को माता गर्भ में लाते हैं, साढ़े तीन महीने जब आत्मा प्रवेश करती है बालक माता के गर्भ में, वहां से लेकर के 9 महीने तक एक माँ अपने सारे संस्कार उस बच्चे को देती है जो वो देना चाहती है। क्योंकि संस्कारों का जो पीरियड है वो फ्रॉम द फर्स्ट डे ऑफ द कंसीविंग टू द 7 इयर्स, 7 साल
के उम्र तक आप जो हमारी जो एक व्यवस्था है आध्यात्मिक प्रकार की, जिसको हम लोग संस्कार कहते हैं, जिसको हम लोग संस्कार कहते हैं, ये 7 साल के उम्र के बच्चों को वो विजडम, वो संस्कार, वो आप दे सकते हैं। उसके बाद फिर हमारी एकेडमिक एजुकेशन स्टार्ट हो जाती है। 7 साल के पहले का जो पीरियड है, इस 7 साल के पीरियड में आप उसको जितनी भी एथिकल वैल्यूबल एजुकेशन जो उसको आप दे सकते हैं, उसको आप अपनी खुद पढ़ के, खुद उसको जान के, खुद उसका अध्ययन करके, और जितना अध्ययन आप करते जाते हैं वो इन द वूम सारा अध्ययन करते रहता है। आपका अध्ययन उस दौरान बहुत मायने रखता है उस बालक के लिए। जब तक वो माता के घर में है, हमारे यहाँ व्यवस्था है कि जब तक माता के घर में बालक है तब तक कोशिश करनी चाहिए एक माँ को कि उस समय रामायण के पाठ करें, ताकि वो संसार में कैसे रहा, आप कैसे एक परिवार में रहा जाता है, परिवार की जिम्मेदारियां कैसे निभाई जाती हैं, परिवार में रहते हुए एक एथिकल वैल्यूज क्या हैं, रामायण से जानी जाती है। समाज में कैसे रहते हैं, समाज में किस प्रकार से आप प्रलक्षित करते हैं, कैसे समाज को अपने अंदर आप अडॉप्ट करते हैं, ये हमारे यहाँ गीत को लेके निकले। आज की इस मॉडर्न टेक्नोलॉजी में आप देखते हैं कि बच्चे जो होते हैं वो पैदा होते ही वो लोग अपने मोबाइल से, अपने कंप्यूटर से बहुत ज्यादा जो है वो लगाव रहता है, क्योंकि वो 9 महीने तक लगातार उनकी माँ वही व्हाट्सएप लेकर के अपने हाथ में रखती। इस प्रथा में जो बच्चे आज पैदा हो रहे हैं ये बहुत ही डिस्ट्रक्टिव नेचर के हैं। इसलिए हमारे यहाँ जो यौगिक परंपरा में जो एक व्यवस्था है, इसमें व्यवस्था है कि इस 9 महीने तक एक माता की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, और उसके बाद जब 9 महीने के बाद जब बालक बाहर आता है तो कहते हैं कैडल, तो कहते हैं पालने का एजुकेशन। पालने के एजुकेशन में पूरे फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज्यादा होती है। द एटमोस्फेयर ऑफ द फैमिली, जो एनवायरमेंट, जिस एनवायरमेंट में बालक बड़ा हो रहा होता है, वो एनवायरमेंट सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि एक परिवेश घर का किस प्रकार का है, कैसे वो अडॉप्ट कर रहा है सबको। वो इतना सेंसिटिव होता है कि वो अपनी आइकॉन खोज रहा होता है उस समय। वो अपने तो उस समय यदि घर का माहौल बहुत ही स्पिरिचुअल हो, बहुत ही इंटेंस हो, तो वो बच्चा जो है वो धीरे धीरे उन सारी चीजों को अपने अंदर देखता है, समझता है, और फिर सब चीजों को अपने अंदर इम्बाइब करता है जो वो अपने एटमोसफेयर अपने घर के अंदर देखता है। तो जितना स्पिरिचुअल एटमॉस्फेयर आपके घर का होता है, बच्चा उसी प्रकार से सारी चीजों को वो अडॉप्ट करता है। उसमें 7 साल की उम्र में जब बच्चा स्कूल जा रहा होता है, सेकेंड एजुकेशन अपने स्कूल में पाता है, जैसे ही वो स्कूल जाता है तो वो अपने सबसे पहले अपनी माँ से बिछड़ रहा होता है। वो इमोशनली ब्लॉक होने लगता है, क्योंकि सबसे ज्यादा वो अफेक्टेड था, सबसे ज्यादा उसका अफेक्शन था अपनी माँ से। तो जैसे ही बच्चा अपनी माँ से अलग हो रहा होता है तो उसके अंदर जो है वो एक इमोशनल ब्लॉकेज की सिस्टम शुरू हो जाती है, और धीरे धीरे जो उसका जो ब्रेथ बहुत ही फ्रजाइल था, रिलैक्स था, वो ब्रेथ अब धीरे धीरे शैलो होनी शुरू हो जाती है। तो जो किंडरगार्टन स्कूल है, जो किंडरगार्टन स्कूल होते हैं जहां पर बच्चे जाते हैं सबसे पहले, उन स्कूल की सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि पहले उस बच्चे को वो कनेक्ट रखें उस इमोशन से, और एक फीलिंग ऑफ फैमिली वहां पर उसको देना बहुत जरूरी, क्योंकि आजकल के जो स्कूल्स हैं ये केवल जॉब ओरिएंटेड स्कूल्स हैं। आजकल के स्कूल जो बच्चों को ट्रेन कर रहे हैं ये केवल जॉब ओरिएंटेड रह गए हैं, कैरियर ओरिएंटेड रह गए हैं। नो डाउट कि उनकी बहुत सारे रोल्स जो हैं, उनके फंडामेंटल्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं डेवलप करने में, उनके पूरी पर्सनैलिटी को और उनके कल्चर्स को, लेकिन फिर भी हम मन को हैंडल स्कूल में नहीं कर पा रहे हैं। और स्कूल की सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है कि सबसे पहले जो किंडरगार्टन बच्चे हैं जो आ रहे हैं उनको अपनी ब्रीदिंग हैबिट्स को सही रखा जाए फ्रॉम द बिगनिंग टू द एंड। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि बच्चे अपनी ब्रीदिंग हैबिट्स को बहुत ही बढ़िया से कैरी ऑन करें। उसके लिए जो बच्चे ब्रीदिंग हैबिट्स जो कैरी ऑन करते हैं उसमें सबसे पहली जो ब्रीदिंग का जो पैटर्न योग में बताया गया है उन लोगों के लिए,
क्योंकि वो सारे बच्चे जो किंडरगार्टन में आते हैं वो सब अपनी मदर्स वूम से कनेक्ट होते हैं अपने एम्बिकल कॉर्ड से, वो जो आपके नाभि से जो कॉर्ड होती है उस कॉर्ड से वो जुड़े हुए रहते हैं। तो उनकी ब्रीदिंग जो है वो जैसे ही माँ से अलग होते हैं उनकी ब्रीदिंग धीरे धीरे अफेक्ट होनी शुरू होती है और वो शैलो होने लगती है, छोटी होने लगती है। और जो एजुकेशन सिस्टम हमारे स्कूल का है ये इस प्रकार का सिस्टम है कि ये पूरा का पूरा एक फियर सिस्टम है, एक कंपल्सन सिस्टम, यानी कंपल्सरी आपको करना है वो चीज, एग्जामिनेशन आपको देनी है, कंप्लीटली फ्रॉम द फियर, वो डर के माध्यम से जो एग्जामिनेशन आ रहे हैं। तो ये जो सिस्टम है एजुकेशन का ये एक कंपल्शन और फियर एस्पेक्ट्स लेके आता है बच्चों के लिए। तो ये कंपल्शन और फियर एस्पेक्ट से दूर हटने के लिए, उसको कोप करने के लिए उसकी ब्रीदिंग पे कंट्रोल होना बहुत जरूरी है। एंड फ्रॉम द बिगिनिंग उसको एब्डोमिनल ब्रीदिंग कराई जाती है, पेट का उदर शोषण कहते हैं उसको। लेकिन बच्चे क्योंकि उससे नॉर्मली बच्चे जो इतने छोटे हैं किंडरगार्टन में कि उनको आप इस प्रकार से तो योग आप नहीं सिखा सकते, तो उनको एक खेल की तरह उनको लेटा करके उनके हाथ से बनाए हुए बोर्ड से, कागज के बोर्ड से उसको हम लोग लेटाते हैं और लेटा करके उसके पेट के ऊपर उस बोर्ड को रख देते हैं, कागज के बोर्ड को, और उसे कहते हैं कि ब्रीद करें, श्वास लें। तो जो बोट है कागज का बना हुआ वो बोट जो है, नाव जो है वो वेव्स करेगा ऊपर की ओर जाएगा और नीचे आएगा, उस बच्चे को फीलिंग आएगी कि वो बोट एक वेव्स में घूम रहा है, ऊपर नीचे जा रहा है, उससे उसकी ब्रीदिंग एनहांस होगी और वो हमेशा अपनी एब्डोमिनल ब्रीदिंग करता रहेगा, उसकी उदर शोषण हमेशा होती रहेगी जिससे वो हमेशा रिलैक्स रहेगा, स्ट्रेस फ्री रहेगा। The person who is doing the abdominal breathing still now, आज तक जो लोग भी श्वास अपनी abdominal breathing कर रहे हैं, they are mentally and they are physically, they are emotionally very relaxed. वो लोग बहुत ही relaxed person हैं ये society के। और जो लोग अपनी chest breathing कर रहे हैं, those who are doing the chest breathing, they are the stressed person of the society. वो लोग सब तनाव में रहते हैं हमेशा। तो सबसे पहली जो lessons होती हैं school की, वो होती है abdominal breathing. तो योग ये कहता है, जो yogic system हमारा है, वो ये कहता है कि बच्चे इतने सेंसिटिव होते हैं कि वो सारी जो रिस्पॉन्सेज होती हैं, जो लोग रिस्पॉन्स करते हैं वो सारे के सारे जो ट्रांसमीटर्स के थ्रू होते हैं, ज्यादा ट्रांसमीटिंग सिस्टम। जैसे हमारे यहाँ गुरु और शिष्य की परंपरा के द्वारा हम लोग एक दूसरे से ट्रांसमिट होते हुए एजुकेट होते हैं, हम एक ट्रांसमिट होते आगे बढ़ते हैं। लेकिन एजुकेशन सिस्टम आज के स्कूल का इस प्रकार का नहीं है, दे ब्रिंग द नॉलेज फ्रॉम द बुक्स, बुक्स से पढ़ाने की कोशिश करते हैं। बुक्स के साथ साथ अगर वही बुक्स की चीजें अगर उनको समझाई जाए प्रॉपरली, तो टीचर्स कुछ स्कूल में ऐसे टीचर्स होते हैं जो बच्चों के साथ कनेक्ट बहुत बढ़िया होते हैं। क्यों कनेक्ट होते हैं बहुत बढ़िया से, क्योंकि उसके पीछे रीजन ये रहता है कि वो लोग ट्रांसमीटर्स होते हैं, दे ट्रांसमिट देयर नॉलेज। और वो जो ट्रांसमीटर्स टीचर्स होते हैं जो अपने अपने नॉलेज को जिन्होंने पाया है विद द हेल्प ऑफ द एक्सपीरियंस, तो वो नॉलेज जो टीचर अपने बच्चों के अंदर ट्रांसमिट कर पाता है वो टीचर बड़ा ही फेवरेबल टीचर होता है स्कूल में, बहुत ही फेवरेबल होता है। तो जो ट्रांसमीटर सिस्टम है, जो हमारे जो ट्रांसमिट करने की जो सिस्टम है, दैट इज द बेटर सिस्टम टू एजुकेट द चिल्ड्रन। ये स्टार्टिंग वेव्स हैं स्कूल के, जब बच्चे इस प्रकार से जो है स्कूल में अपने आप को एजुकेट करते हैं। तो सेकेंड सिस्टम जो है, जैसे ही बच्चे किंडरगार्टन से आगे जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज ये होती है कि उनको अपने पूरी होलास्टिक जो अप्रोच है स्कूल का, उनका जो बौद्धिक स्तर है, उनका जो माइंड है, इस मन को हमारे योगिक कॉन्सेप्ट में चार भागों में बांट दिया गया, मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार। इसमें आजकल के स्कूल में जो सबसे ज्यादा यूज हो रहा है वो है केवल मन का एस्पेक्ट, वो केवल मन को आप लोग टैकल कर रहे हैं, बाकी के तीनों एस्पेक्ट्स पे वो लोग ध्यान नहीं दे रहे, बुद्धि पर, चित्त पर और अहंकार पर, इस पर ध्यान नहीं, केवल ब्रेन को फीड करना है का काम स्कूल कर रहा है आजकल, केवल फीडिंग करनी है उसको ब्रेन, और वो भी ब्रेन की जो फीडिंग आजकल जो स्कूल कर रही है वो इस प्रकार से कर रही है कि किताबों को प्रिंट आउट कर दे रही है, प्रिंट कर दे रही है उनके उनके दिमाग में, क्योंकि उनको बस ये है कि एग्जाम्स देने हैं और किसी तरह से पास होना है हमें। ये जो अप्रोच है स्कूल्स का ये प्रॉपर नहीं है, इट्स नॉट प्रॉपर वे टू एजुकेट द स्टूडेंट्स ऑफ द स्कूल। क्योंकि जो जब तक आप लोग इस मन की चारों अवस्थाओं को टैकल नहीं करेंगे, जब तक आप मनस कहते हैं द रैशनल माइंड, मनस कहते हैं द रैशनल माइंड का मतलब होता है क्वेश्चनिंग माइंड, जो लगातार पूछ रहा है कि ये क्यों, कैसे, किस लिए,
आप उसको स्कूल में अगर दबाने की कोशिश करेंगे तो वो पूरी तरह डेवलप नहीं हो पाएंगे। रैशनल माइंड को आपको सपोर्ट करना हो, द स्टूडेंट शुड बी द क्वेश्चनिंग स्टूडेंट। उसके अंदर जब तक क्वेश्चंस नहीं है वो तब तक एक बढ़िया प्रॉपर स्टूडेंट्स नहीं बन सकता। बुद्धि जो आपका इंटेलेक्ट है उसको एनहांस करना हो, उसको बुद्धि जो इंटेलेक्चुअल जो बिहेवियर है हमारे बुद्धि का उसको इंट्यूशनल बिहेवियर में कन्वर्ट करना हो। यू हैव टू कन्वर्ट द इंटेलेक्चुअल बिहेवियर इनटू इंट्यूशनल बिहेवियर। जब तक आप उसके अंदर इंट्यूशन नहीं है, जब तक उसके अंदर का एक कोश जिसको हम लोग योग में विज्ञान में कोश कहते हैं, वो विज्ञान में कोश को अगर डेवलप नहीं करेगा स्कूल तो फिर उसके अंदर से वो इंट्यूशन नहीं आएंगे। क्योंकि जो ज्ञान होता है और जो नॉलेज है ये दो अलग अलग चीज है। नॉलेज कम्स फ्रॉम द बुक एंड द ज्ञान द विजडम कम्स फ्रॉम विद इन, वो तो अंदर से आने वाली चीज। तो जो स्कूल है वो बाहर से जो इंप्लीमेंट कर रहे हैं एजुकेशन को, उसकी जगह उनके अंदर जो हिडन क्वालिटीज हैं उनको डेवलप करना हो। और उनको डेवलप करने के लिए एक प्रिंसिपल है, एक प्रिंसिपल होती है, इसको हम लोग कहते हैं स्वान थियरी। उसको कहा जाता है स्वान थियरी, SWAN। एस को कहते हैं स्ट्रेंथ, डब्ल्यू को वीकनेसेस, ए को एम्बिशन और नीड, एन को नीड। तो एक टीचर को यह जानना बहुत जरूरी है कि इस बच्चे का स्ट्रेंथ क्या है, इसकी वीकनेसेस क्या है, इसके एम्बिशंस क्या है और उसके नीड क्या है। उसके अंदर की जो हिडन क्वालिटी है उसको डेवलप करना हो। यू हैव टू डेवलप द हिडन क्वालिटी ऑफ दैट चाइल्ड। क्योंकि हर बालक एक यूनिक है, हर बालक एक विवेकानंद है, हर बालक एक सचिन तेंदुलकर है, हर बालक एक हीरो है, हर बालक एक साइकेट्रिस्ट है, हर बालक एक साइंटिस्ट है। यू डोंट नो क्या क्या है। तो उसके अंदर की जो हिडन क्वालिटी है उसको आपको बाहर निकालने के लिए यू हैव टू टेक द हेल्प ऑफ योगा। आपको धीरे धीरे अपने आप को इन सारे चीजों को डेवलप करने के लिए आपको जो हेल्प लेनी है वो हेल्प लेनी होगी योगा से। योग क्या करता है, योग इज द अप्रोच ऑफ द होलिस्टिक साइंस। ये पूरी एक होलिस्टिक बिहेवियर जो है पर्सनैलिटी, जो आपका जो ये शरीर है ये केवल एक सिंपल एक बॉडी नहीं है, इट्स अ कंपोजिशन ऑफ बॉडी माइंड इमोशंस एंड एनर्जी। इट्स अ कंपोजिशन ऑफ बॉडी माइंड इमोशंस एंड एनर्जी। सो दे हैव टू टैकल दिस, बॉडी को भी टैकल करनी है। विद जो स्कूल में चलते हैं सारे जो स्पोर्ट्स खेले जाते हैं विद द हेल्प ऑफ द आसनस, तो स्कूल में जो आसन जो योग होता है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है आसंग। यू कैन डेवलप योर बॉडी विद द प्रैक्टिस ऑफ आसनस। आसन के बाद जब आप बॉडी को जो मेंटेन करते हैं तो उसके बाद मन की क्रिया आती है। मन के लिए जो टूल यूज होती है योग में उसे कहते हैं ब्रेथ। श्वासों के द्वारा आप अपने माइंड को टैकल कर सकते हैं। यू कैन टैकल द माइंड विद द हेल्प ऑफ द ब्रेथ। तो आप श्वासों के माध्यम से उन बच्चों को ट्रेनिंग दी जाती है कि हाउ टू ब्रीथ, कैसे ब्रीथ करनी है, इन सब चीजों को जो है उनको इम्बाइब किया जाता है हाउ टू ब्रीथ। और जैसे जैसे लोग ब्रीदिंग करना स्टार्ट करते हैं तो वो लोग अपने आप को और बढ़िया से हैंडल कर पाते हैं और बढ़िया से समझ पाते हैं और अपने ब्रेन को एनहांस कर पाते हैं। ये जो दोनों सिस्टम है हमारे बॉडी का, ये जो दोनों हेमोस्फियर है हमारे बॉडी का, लेफ्ट एंड द राइट हेमोस्फियर, ये राइट और लेफ्ट हेमोस्फियर बैलेंस होती है विद द हेल्प ऑफ द आसनस एंड द प्राणायाम। जितने आसन कर रहे हैं या प्राणायाम कर रहे हैं उसके माध्यम से आप अपने बॉडी और अपने माइंड को बैलेंस कर रहे हैं। क्यों, कैसे बैलेंस होता है, ये जो दोनों सिस्टम है हमारे ब्रेन के इसको कहते हैं द लेफ्ट हेमिस्फीयर एंड द राइट हेमिस्फीयर। ये जो लेफ्ट हेमिस्फीयर होता है ये बहुत ही लॉजिकल और इंटेलेक्चुअल हेमिस्फीयर है, ये लॉजिकल और इंटेलेक्चुअल हेमिस्फीयर इसको कहा जाता है। और जो राइट हेमिस्फीयर है आपका वो आर्टिस्टिक है, वो क्रिएटिव है और इंट्यूटिव है। तो इन दोनों हेमिस्फीयरों में बैलेंस करना। जैसे लेफ्ट हेमिस्फीयर जो है ये आपका मैथ्स है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मेडिसिन है, इसको टैकल करना है। और जो राइट हेमिस्फीयर है वो आपका म्यूजिक आइटम्स है, आपका प्ले है, आपकी क्रिएटिविटी है, इन सब चीजों को आपका राइट हेमिस्फीयर जो है टैकल करना है। तो इन दोनों हेमिस्फीयरों को बैलेंस करना और बच्चे के अंदर एक पूरी एक होलिस्टिक अप्रोच क्रिएट करना लाइफ का और उसको उस प्रकार से डेवलप करना, ये योग का आंतरिक मतलब होता है, आंतरिक लक्ष्य है योग कि एक बच्चे को इस प्रकार से तैयार किया जाए कि उसके अंदर एक होमोजीनियस पर्सनैलिटी डेवलप हो। और इस पर्सनैलिटी को डेवलप करने के लिए आसनों में योग में सूर्य नमस्कार बताया गया।
सूर्य नमस्कार के माध्यम से अगर बच्चे 7 साल के बाद अगर सूर्य नमस्कार का अभ्यास बहुत ही मन से करें तो वो लोग अपने इन दोनों हेमिस्फीयरों को, लेफ्ट एंड राइट हेमिस्फीयर को, दोनों को बैलेंस कर सकते हैं। अगर वो मैथ्स में बहुत अच्छे हैं, इफ दे आर वेरी गुड इन द साइंस, केमिस्ट्री में बहुत अच्छे हैं, बायोलॉजी में बहुत अच्छे हैं, इक्वली दे आर वेरी गुड इन द प्ले, वो म्यूजिक में बहुत अच्छे हैं, क्रिएटिविटी में बहुत अच्छे हैं, इन दोनों चीजों में एक अलाइनमेंट लाना, इन दोनों चीजों में एक समावेश करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्योंकि जो हमारी जो योगिक कॉन्सेप्ट होती है इस पूरे सिस्टम को मेंटेन करने की, वो कहती है कि जब बालक 7 साल से जब ऊपर जा रहा होता है तो उसकी पीनियल डिके हो रही होती है, उसकी पीनियल डिके हो रही होती है और पिट्यूटरी एक्टिव हो रही होती है। पीनियल जो है ये एक कंट्रोलर है, ही इज अ कंट्रोलर, ही इज अ मॉनिटर ऑफ द बॉडी, पीनियल ग्लैंड। पीनियल का डिके होना और पिट्यूटरी का एक्टिव होना ये एक परिपक्व लड़के का होने का, एडोलेंस आने का ये एक सिम्टम है। पीनियल लोगों के अंदर हमेशा जिंदा रहे, पीनियल हमेशा रहे, एक बालक का स्वभाव एक व्यक्ति के अंदर हमेशा रहे, तो उसकी पीनियल को एक्टिवेट रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। और पीनियल को एक्टिवेट रखने के लिए सूर्य नमस्कार जीवन भर करना बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्रॉम द बिगिनिंग टू द एंड। अगर आप सूर्य नमस्कार का प्रैक्टिस करते हैं तो उसके अंदर ऐसे 7 आसनों को डिजाइन किया गया है कि उससे आप 12 की स्थितियां बनाते हैं शरीर की, उससे आपकी दोनों लेफ्ट और राइट हेमिस्फीयर दोनों बैलेंस हो जाती है। और ये बैलेंसिंग सिस्टम आप लोगों को आसनों के द्वारा मिलती है, जिससे बालक अपने शरीर को तैयार करते हैं, मन को तैयार करते हैं, इमोशंस के लिए, अपने मन के इमोशंस के लिए। उन बच्चों के अंदर एक स्पिरिचुअलिटी का भाव लाना चाहिए, उन बच्चों के अंदर एक स्पिरिचुअल कॉन्सेप्ट लाना चाहिए। स्पिरिचुअलिटी मीन्स कि नो योर सेल्फ, आप अपने आप को जानिए, आप अपने आप को समझिए, आपका स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेसेस क्या है, आपका एम्बिशंस क्या है, व्हाट इज योर नीड। तो उन बच्चों को ये चीज समझाना कि आप अपने से समझो कि मेरे अंदर क्या क्या स्ट्रेंथ है, मेरी वीकनेसेस क्या क्या है, मेरे एम्बिशंस क्या है, मेरी नीड क्या है, तो ये अपनी इमोशंस को हैंडल करने में काम आएंगे। तब उनको ये पता होगा कि मेरी कैपेसिटी क्या है, व्हाट इज माय हिडन कैपेसिटी। तो उनका जो हिडन कॉन्सेप्ट है उसको ऊपर लाना, ये इमोशनल कॉन्सेप्ट का काम है। और टीचर्स जो हैं इसके लिए अंदर बहुत ही रिस्पॉन्सिबल पर्सन है, जो इस प्रकार के एजुकेशन को स्कूल में डेवलप करें, तब जाकर के आप लोग एक होलिस्टिक अप्रोच उन बच्चों के अंदर ला सकते हैं। अन्यथा केवल स्कूल एक जॉब ओरिएंटेड, एक कैरियर ओरिएंटेड बन के रह जाएगा और बच्चे जो है वो स्ट्रेस में हमेशा रहेंगे, क्योंकि उनको कैरियर से संबंधित इतनी ज्यादा स्ट्रेस आजकल हो रही है कि उनको और भी एस्पेक्ट लाइफ का समझाना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जरूरी नहीं है कि आप अपनी लाइफ को केवल पढ़ लिख करके इंजीनियर बन जाए, डॉक्टर बन जाए, आप खेल कूद में भी जा सकते हैं, आप म्यूजिक में भी जा सकते हैं, आप स्पोर्ट्स में भी जा सकते हैं। ये एंकरेजमेंट जब तक स्कूल से और फैमिली से नहीं मिलता वो बच्चे बहुत ज्यादा स्ट्रेस में रहते हैं। जिस फील्ड में वो जाना चाहें, जहां जाना चाहें, उस प्रकार की व्यवस्था स्कूल दे, फैमिली दे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और स्कूल को इस प्रकार से डेवलप होना चाहिए कि उन बच्चों के अंदर की हिडन पोटेंशियल एनर्जी को वो लोग एनहांस करें, समझें और आगे लें। इसमें योग बहुत ही हेल्पफुल है। योग क्यों हेल्पफुल है? क्योंकि योग आपके माइंड मैनेजमेंट का सब्जेक्ट है। इट्स मैनेज योर माइंड एंड इमोशंस। गुरुजी, योग कोई एक्सरसाइज सिस्टम नहीं है। गुरुजी टाइम लिमिट। हाँ हाँ, बस खत्म जी। इसमें जो है वो ये इस बात का ध्यान रखा जाता है कि आप दोनों चीजों पर विशेष ध्यान आप देंगे। योग कैसे इसके अंदर इम्प्लीमेंट होगा, कैसे आप जो है वो उन बच्चों के अंदर ये योग लाएंगे उनके जीवन में, विद द हेल्प ऑफ द आसनस, आसन बहुत इंपॉर्टेंट है करने के लिए, प्राणायामों के माध्यम से आप कर सकते हैं। देखिए स्कूल में कोई अगर स्कूल के लोग हैं इसमें, तो लोग प्लीज समझें कि स्कूल में आप पीरियड्स में, एक पीरियड से दूसरे पीरियड के अंदर जब बच्चे जा रहे होते हैं, उस पीरियड के बीच में आप आसन और एक आसन और एक प्राणायाम करके आप उनके सिस्टम को रेगुलेट कर सकते हैं। एक पीरियड खत्म हो रहा है, आप सोचें ज्योग्राफी खत्म हो रही है, हिंदी आ रही है, इसका कोई रिलेशन ही नहीं है ज्योग्राफी और हिंदी में। उन बच्चों के अंदर क्या हो रहा होगा उस समय, जिस समय एक ज्योग्राफी का टीचर जा रहा है और हिंदी का टीचर आ रहा है, उस बीच में अगर उसको थोड़ी सी रिलैक्सेशन दे दी जाए, उसको अगर थोड़ी सी ब्रीदिंग प्रैक्टिस करा दी जाए, केवल एक प्राणायाम नाड़ी शोधन और एक आसन ताड़ासन अगर उसको करा दिया जाए, तो उसकी बॉडी बैलेंस हो जाती है, उसका माइंड बैलेंस हो जाता है, नेक्स्ट लेक्चर के लिए, नेक्स्ट पीरियड के लिए वो तैयार हो जाता है। इस तरह से योग को अगर अपने जीवन में अगर कोई अगर अपनाता है, तब आप लोगों के लिए वो एक स्कूल के एनवायरनमेंट के लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। समय का एक अभाव है, समय का कमी है,
तो बस हम एक चीज आप लोगों को और उसके अंदर ऐड करेंगे जो समझाने के लिए कि एक हमारे यहाँ एक ग्रैंडफादर पेंडुलम क्लॉक कहते हैं उसको, ग्रैंडफादर पर उस क्लॉक के ऊपर अगर ब्रीदिंग को कराया जाए, अगर राइट जा रही है तो इनहेल, लेफ्ट जा रही है तो एक्सहेल, अगर इस प्रकार से अगर ब्रीदिंग कराई जाए उस पेंडुलम क्लॉक के साथ में, और जाकर रोक दिया जा रहा है कि आप श्वास को यहां पर जाकर रोक दीजिए, और यहां पर जाकर श्वास जब एक्सहेल करते हैं तब उस समय आप रोक दीजिए, तो ऐसी स्थिति में आप देखेंगे कि उनके मन जैसे ही श्वास को छोड़ के रोकेंगे वो बहुत ही रिसेप्टिव हो जाते हैं, वो रिसीव करने की क्षमता उनकी काफी बढ़ जाती है, और जब वो श्वास को लेकर रोकते हैं तो उस समय जो है वो रैशनल हो जाते हैं, बहुत ज्यादा जो है वो उनके अंदर ब्लॉकेजेस रहते हैं। तो रिलैक्सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, रिलैक्सेशन कहते हैं एक्सहेलेशन ऑफ द ब्रेथ को, टू एक्सहेल द ब्रेथ। तो ये जो एक प्रोसेस है स्कूल अगर उसको अडॉप्ट करे तो ये बहुत ही बढ़िया है। तो योगा एक होलिस्टिक साइंस है, आप उस तरह से योग को अगर स्कूल में इंप्लीमेंट करें इट विल बी गुड एंड बेटर। हम यहीं पर अपने बातों को फिर विराम देते हैं, थैंक यू वेरी मच। हरिओम तत्सत जी, अभिनय बहुत बहुत नाथ जी, जी जी आगे बढ़ाए प्रोग्राम को आप जी। गुरु जी बहुत बहुत धन्यवाद, मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ। आरोग्य भारती की तरफ से आपने अपना अमूल्य समय दिया और बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी कि बच्चे स्कूल जाते हुए भी कैसे योग के माध्यम से स्ट्रेस फ्री रह सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगा। समय का अभाव था गुरुजी, हम क्षमा चाहते हैं, आपको बीच में टोकना नहीं चाहते थे, मैं बहुत हृदय से क्षमा चाहता हूँ, और आपके इस व्याख्यान के लिए, इस महत्वपूर्ण उद्बोधन के लिए आरोग्य भारती काशी प्रांत की तरफ से मैं आपका हृदय से धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ। हमारे क्या मेरी आवाज आ रही है? जी सर, एक्चुअली थोड़ा नेटवर्क कनेक्शन की वजह से मैं डिस्कनेक्ट हो गया था, मैं इस समय मोबाइल से जुड़ गया हूँ, फेसबुक लाइव भी इस समय डिस्टर्ब हो चुका है, मैं सर को अनम्यूट करता हूँ। इससे पहले प्रोफेसर डीएन मिश्रा सर, नाम ही पर्याप्त है सर का, मैं बताना चाहता हूँ कि सर ने एक पुस्तक लिखी है कौमार वृत्त पर, जिसके लिए उनको राष्ट्रीय पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। इसके साथ ही और भी कुछ रचनाएं हैं गुरु जी की, रावणकृत कुमार तंत्र हिंदी टीका आपने लिखी है। मैं बताना चाहता हूं कि सर ने 1980 में प्रसूति तंत्र एवं बाल रोग में एमडी किया है आईएमएस बीएचयू से। आपका 30 वर्षों से भी अधिक का टीचिंग का एक्सपीरियंस रहा है, आपके लगभग 60 रिसर्च पेपर आपने पब्लिश कराए हैं, 6 जर्नल में आप एडिटर रह चुके हैं। ऐसे शख्सियत को अपने बीच पाके हम बहुत धन्य हैं, और मैं आह्वान करता हूं आज के हमारे अगले वक्ता के रूप में प्रोफेसर डीएन मिश्रा सर। सर मैं आपको अनम्यूट कर रहा हूं। सर कृपया अपने आपको अनम्यूट कर लीजिए सर। हेलो, हाँ सर आवाज आ रही है सर, प्रणाम सर। जी सर, आरोग्य भारती समस्त जानकारी
सेमिनार में उपस्थित विशेषज्ञ आहार निद्रा और गमचर ये युवा वर्ग के लिए है या ओल्ड एज के लिए है, बच्चों के लिए हम इसमें इतना संशोधन कर दें कि आहार निद्रा और व्यायाम। तो आज की चर्चा हमारी आहार के ऊपर आधारित है, विशेषकर बालकों के संदर्भ में। एक चीज मैं यहाँ स्पष्ट करना चाहता हूँ कि कौमार भृत्य वस्तुतः चिकित्सा प्रधान नहीं है, प्रतिकारकता सेवा, यानी बच्चे का लालन पालन पोषण हम कैसे करेंगे, ये हमारा मुख्य उद्देश्य है। और इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए ये ब्रांच डेवलप की गई, चिकित्सा के लिए उन्होंने कह दिया अनेन ही संवर्धितम इतरे करते हैं माता के स्तन के अभाव में धात्री स्तन की बात की, गाय के दूध की बात की, हत्ती के दूध की बात की, आज हम बॉटल के दूध ले आते हैं तो बॉटल तो दोनों चीजें बच्चे के लिए ज्यादा नुकसान है। एक लेटेस्ट कंसेप्ट डेवलप किया है मदर बेस्ट मिल्क बैंक, तो उसका भी उपयोग तो किया जा सकता है। चरम में दूध का सीधा महत्व बताया कि चीरम जीवन ये जीवन है, दूध ही जीवन है। यदि बालक को मधुर आदि जो उसके लिए योग्य आहार है उसके अतिरिक्त कोई आहार प्राप्त हो जाता है तो उसके लिए असाध्य है, अनुपयोगी है, बेकार है, तो हमें धीरे धीरे उसको छुड़ा देना चाहिए और क्रमशः उसको साथ आहार में ले आना चाहिए। शिशु का भोजन स्निग्ध हो, शीतल हो, मधुर हो और दाह न उत्पन्न करने वाला हो, इन चीजों को ध्यान में रखना चाहिए। आधुनिक दृष्टिकोण से जो प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट फैट विटामिन मिनरल्स का वर्णन है उस तरह का वर्णन तो नहीं, लेकिन उससे मिलता जुलता बहुत बढ़िया वर्णन चाणक्य ने दिया। अन्नम दस गुणम कृष्णम,
यानी चावल गेहूं आज से थोड़ा ऊर्जावान स्विष्ट यानी ताले होती है। इष्टम दस गुणम पया, चालों से दस गुणा ऊर्जावान दूध होता है। पया अष्टम गुणम मांसम, दूध से आठ गुणा ऊर्जावान मांस होता है। तो मांसम दस गुणम, मांस से दस गुणा ऊर्जावान होता है। आधुनिक भाषा में ट्रांसलेट करिए तो अन्न का मतलब कार्बोहाइड्रेट, इसका मतलब वेजिटेबल प्रोटीन, दूध का मतलब बैलेंस डाइट, मांस का मतलब फल का प्रोटीन, और जो घृत है दैट इज कॉल्ड फैट। तो ये थोड़ा सा भोजन का मैंने परिचय दिया। मानव न्यूट्रिशन की बात अगर करें तो यूनिसेफ की रिपोर्ट के अनुसार भारत में 5 साल से कम उम्र के करीब 10 लाख बच्चे प्रतिवर्ष कुपोषण के कारण मृत्यु को प्राप्त। गांव में दूध की सर्वाधिक उपलब्धता है लेकिन सभी बच्चों को दूध दुनिया के बराबर। एक स्टडी के अनुसार 3 साल के से कम बच्चे कम उम्र के बच्चों को मिनिमम 300 ml दूध तो चाहिए, पर जो औसत निकाला गया वो 80 ml मिलता था, या 80 ml दूध ही बच्चों को मिल पाता। इंडिया स्पेन के एक सर्वेक्षण में 42% बच्चे कम वजन के पाए गए। अपने देश में प्रत्येक 3 बच्चों में एक बच्चा एक तरह से कुपोषित। लगभग 46 मिलियन छोटे कंटेंट को की स्थिति। इस कुपोषण का मुख्य कारण क्या है? 4 फैक्टर्स हैं। पहला फैक्टर है भोजन, जिसको हम मैनेज कर सकते हैं एज ए माता पिता, एज ए टीचर, एज ए फैमिली मेंबर, किसी तरह से भी हम इसको मैनेज कर सकते हैं। तो भोजन और उसकी मात्रा क्या है, उसकी गुणवत्ता है, इसको ध्यान में रखना है। अल्प मात्रा होगा, असंतुलित आहार होगा, एक्सेसिव भोजन होगा, इसके अपने दुष्परिणाम। दूसरा जो हमारा पाचन तंत्र है, गैस्ट्रोएंटेस्टाइनल है, अन्नवाह शोषण है, इसके द्वारा शोषण ना हो। तीसरा मेटाबॉलिक डिसऑर्डर। चौथा पोषण आवश्यक मात्रा की वृद्धि। जब विभिन्न प्रकार के इन्फेक्शन हो जाते हैं, बीमारियां हो जाती हैं, तो उसमें हमें विटामिन मिनरल प्रोटीन जैसे सब्सटेंस की एक्सेस जरूरत होती है, और वो एक्सेस जरूरत अगर हम नहीं दे पाए तो ये प्रॉब्लम बच्चों में माल न्यूट्रिशन आ जाती है। तो इसे हम 2 ग्रुप में कारणों को पा सकते हैं, पोषक तत्वों प्रारंभिक कारण, पोषक तत्वों की कमी, आर्थिक और सामाजिक परिस्थितियां। और कितना भी सिखाएं अगर पैसा नहीं है तो दूध खरीद के कहाँ से खिलाएगा, या प्रोटीन सब्सटेंस कहाँ से खिलाएगा। अज्ञानता भोजन के विषय में या उसकी क्वालिटी के विषय में, उसकी क्वांटिटी के विषय में ज्ञान न होना बड़ा प्रभाव धारणा है। 2 बच्चों के जन्म में कम अंतराल का होना और नौकरी पेशा होना, ये प्राइमरी कारण है। और सेकेंडरी कॉजेज में जैसा मैंने कहा संक्रमण है, और संक्रमण में भी अतिसार और उदर कृमि पेट में जो कीड़े पड़ जाते हैं, एब्डोमिनल टूमर्स होते हैं, ये 60 से 75% के जन्म में मालूम पाए जाते हैं, जो उनका कारण बनते हैं। ये अरुच के कम करते हैं, आंख में संक्रमण नहीं होने पाता और पोषक की सही में कमी हो जाती है। इसके अलावा जो अन्य बीमारियां वो भी कारण बनती है। शारीरिक कारणों में जो कॉन्जेनिटल सिम्बिक एलर्जी है, लैक्टोज इंटॉलरेंस है, पैलेट है, इस तरह की बहुत सी बीमारियां हैं जिनके कारण माल न्यूट्रिशन की कंडीशन पैदा होती है। बहुत सी चीजें आती है, उनकी चर्चा हम नहीं करेंगे। चिकित्सा की अगर बात करें तो चिकित्सा को हम 3 पॉइंट में बांट सकते हैं। नंबर 1 रिमूव द पार्ट, जो कारण है उसका इलाज में करना पड़ेगा। अगर कमी है पेट में, वंश है वंश का इलाज, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है उसका इलाज करना पड़ेगा, या कोई इन्फेक्शन हुआ है तो उसका इलाज करना पड़ेगा। और कुपोषण की ग्रेडिंग, अगर वो 3rd ग्रेड में है तो उसे हॉस्पिटलाइज करना पड़ेगा, आयुर्वेदिक देनी पड़ेगी। फर्स्ट एंड सेकेंड स्टेज को हम मैनेज कर सकते हैं, और जो विशिष्ट कारण है उनकी उपचिकित्सा करें। इसका बचाव कैसे हम करें? मानव न्यूट्रिशन का जो मुख्य उद्देश्य आज के कॉन्फ्रेंस का है,
ये एक सामाजिक समस्या, कुपोषण एक सामाजिक समस्या है। इससे छुटकारा पाने के लिए चिकित्सकों, वैज्ञानिकों, समाज सेवकों, सरकार और परिवार को सम्मिलित प्रयास करना पड़ेगा। पारिवारिक स्तर पर एजुकेशन स्तनपान कब कराना है, कैसे कराना है, कब तक कराना है, समय पर फल प्राशन अन्नप्राशन कराना, आहार के विभिन्न वर्गों की गुणवत्ता और मात्रा की जानकारी होना, प्रचार परिवार नियोजन का जो क्यों कुपोषण से बचाने के लिए आवश्यक है, दो बच्चों के में अंतर रखना, सस्ता सुलभ संतुलित आहार, टीकाकरण और आर्थिक संपन्नता के ये पारिवारिक स्तर पर किया जाए। सामुदायिक स्तर पर अगर बात करें तो शिक्षा प्रचार प्रसार में आज आहार टीकाकरण, परिवार नियोजन, स्थानीय उपलब्ध आहार द्रव्य की गुणवत्ता और उसकी योग्यता का परिचय कराना, राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रमों का परिचय कराना, शासन स्तर पर गवर्नमेंट ऑफ भारत सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार या विभिन्न सरकारें विभिन्न कार्यक्रम इसके लिए करा रही है और वो कार्यक्रम देख ही रहे हैं कि चल रहे हैं, लेकिन उससे जो लाभ मिलना चाहिए वो लाभ हमें नहीं उठा रहा है। जैसे एग्जाम्पल बालवाड़ी पोषक पोषण कार्यक्रम है, समाज कल्याण मंत्रालय चला रहा है, मिड डे मील कार्यक्रम शिक्षा मंत्रालय चला रहा है, विशिष्ट पोषण कार्यक्रम समाज कल्याण मंत्रालय, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज समाज कल्याण मंत्रालय, बचाव कार्यक्रम ये हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर डिपार्टमेंट चला रहा है, इसके अलावा विटामिन ए सप्लीमेंट, आयोडीन सप्लीमेंट, राष्ट्रीय स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम, राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम और अभी भारत सरकार ने एक नई योजना शुरू किया दैट इज राष्ट्रीय पोषण कार्यक्रम, ये अभी डेवलप हो रही है और जा रही है, शीघ्र ही हमारे बीच में उपलब्ध हो जाएगी। ये थोड़ा सा परिचय देने के बाद अब मैं प्रैक्टिकल स्तर पर आता हूँ कि क्या क्या हमें करना चाहिए, किस तरह से करना चाहिए। तो पोषण को हम निम्नवत क्लासिफाई कर सकते हैं या दे सकते हैं। पहले 6 महीने में बच्चे को माता का दूध देना है या अगर माता नहीं है तो नियर बाय, जैसे पहले धात्री का कंसेप्ट था तो धात्री नहीं लेकिन नियर बाय अगर कोई लेडी है और उसके संतान है तो उसका शिक्षा देते हैं, या मिल्क बैंक जो है वो हम लोग कर सकते हैं, अन्यथा मजबूरी में जो भी मिल्क हमें उपलब्ध है, चाहे पाउडर मिल्क है या गाय का दूध है, वो हमें देना पड़ेगा, लेकिन मातृ दूध का कोई भी शुल्क नहीं है। दूसरा 6 माह जब शुरू हुआ जीवन का तो उसमें माता का दूध देंगे, उसके साथ मौसमी फल का रस दीजिए, उसका पल्प दीजिए, धीरे धीरे क्रमशः आगे बढ़ना है। अब दाल का पानी दिया जाता है, फिर दलिया है, फिर क्रमशः सॉलिड आहार को बच्चे को खिलाइए, सादा चावल, दाल की खिचड़ी, मौसमी सब्जी, मूंग की खिचड़ी, ये फर्स्ट ईयर ऑफ लाइफ होगी। सेकेंड ईयर लाइफ में दूध प्लस, दूध तो देना ही देना है, उसके साथ ठोस और सुपाच्य आहार, आटे या सूजी का हलवा हुआ, दलिया है, दाल रोटी है, सत्तू है, मूंगफली है, बेसन है, गुटके लड्डू है, एक्सेट्रा। थर्ड ईयर ऑफ लाइफ में अब अन्न महत्वपूर्ण हो गया, दूध द्वितीयम हो गया, तो अन्न जब महत्वपूर्ण हो गया तो उपयुक्त और ठोस आहार बताए गए वो आप दे सकते हैं, जो बच्चे के लिए साथ में वो ऐसे आहार हम दे सकते हैं, सोयाबीन है, गेहूं की रोटी है, खीर है, अरहर की दाल है, दही, छेना, आटा एक्सेट्रा, प्लस दूध और मधु दो ऐसी चीजें हैं जिनको पूर्ण आहार माना जाए। 1974 में ए एच जॉनसन एंड जे ए एल्फर्ड ने एक स्टडी करके रिपोर्टिंग की थी, द रोल ऑफ मिल्क इन नेचर इज टू नरिश एंड प्रोवाइड इम्यूनोलॉजिकल प्रोटेक्शन फॉर द मैमेलियन यंग्स, मिल्क एंड हनी आर द होली आर्टिकल ऑफ डाइट टू सोल फंक्शन इन नेचर इज फूड, इट इज नॉट सरप्राइजिंग देयरफॉर दैट द न्यूट्रिशनल वैल्यू ऑफ मिल्क इज हाई। इसके अतिरिक्त जो प्रिपरेशन हम गांव में घर में आसानी से सस्ते और सुलभ शासन से बना सकते हैं उसके कुछ एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, जैसे लड्डू पंजीरी दी जा सकती है, दशा भाषा में हमने देखा है घर में बनती है, गेहूँ का आटा, गुड़, ब्रेड और बेसन इसको बना सकते हैं, सूजी का खीर हम घर में बना करके बच्चों को दे सकते हैं, ये सब पौष्टिक आहार।
हैदराबादी मिक्सचर एक्सपेयर किया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ऑर्गेनाइजेशन ने, जिसमें गेहूं का आटा, चना का आटा और गुड़ है। शक्ति आहार प्रक्रिया है गेहूं, चना, मटर। आपने देखा होगा मार्केट में, उत्तर प्रदेश के मार्केट में इसको फ्री चिक्के बेचती है मूंगफली और गुड़। मूंगफली क्रश करके करने के लिए बना, ये भी बहुत ही अच्छे बच्चों के लिए प्रॉफिट होता है। उसी तरह से आयुर्वेदिक प्रदूषण से बीमारी कम, दूध और मधु के साथ देने पर बढ़िया पोषण का काम होता है। कुछ हेल्दी टिप्स यही तो मैं आपको बताऊंगा, बच्चों के साथ भोजन हमें आवश्यक। एक बात अपने साथ बैठा के भोजन कराइए, कोई चीज नहीं खा रहा आपको खाते लगेगा तो खाने लगेगा, आपको जाने का बाबा ये क्या है, कमी ये क्या है, इसको क्यों खाना चाहिए। भोजन के समय मोबाइल और हार्ट गंभीर विषय पर बिल्कुल भोजन की सामग्री के गुण अवश्य बताइए, बेटा ये खाना चाहिए, ये बड़ा पौष्टिक होता है। आपने देखा होगा टीवी में डाइट आता है पालक का, पालक खा रहे बच्चा परवान हो जाता है, उसको देख के बच्चे निकल करते। तो जो भोजन प्रॉपर्टी भोजन अपने सामने रखी है उसके गुणों के विषय में बच्चे से चर्चा जरूर करें। बच्चों को आउटडोर गेम के लिए अवश्य प्रेरित करें, नहीं है सामने पार्क साइकिलिंग आप करा सकते हैं, दौड़ने का सुबह प्रातः उठ के दौड़ने का कार्यक्रम करा सकते हैं। तो व्यायाम आउटडोर गेम और व्यायाम ये बच्चे के लिए बहुत आवश्यक है। रात को 10 बजे और सूर्यास्त उस तक 5 बजे हो बहुत बड़ा चेंज आएगा। स्कूल के टिफिन में प्लीज पिज्जा और बर्गर इस तरह के फास्ट फूड है ये मत दीजिए, इसकी जगह खीर लगी हुई रोटी दीजिए, सब्जी दीजिए, पराठा दीजिए, इडली दीजिए, दीजिए इस तरह की चीजें जो बच्चे के पौष्टिक फायदेमंद। मौसमी फल और सब्जी का प्रयोग जरूर कराएं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक संस्था है फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड अथॉरिटी ऑफ इंडिया, ये एक नया प्रोग्राम लॉन्च करने जा रही है जिसमें उन्होंने 5 पोषक आहार चयनित किए हैं और उनको फोर्टिफाइड करके वो डिस्ट्रीब्यूट कराएगी। उसमें उन्होंने गेहूं का आटा लिया है या चावल, गेहूं का आटा और चावल, इनको आयरन, फोलिक एसिड, विटामिन ए और जिंक से फोर्टिफाइड कराएगी और ये डिस्ट्रीब्यूशन में जाएगा। अब चाहे या स्कूल में जो भोजन जाता है उसका किस माध्यम जाएगा ये चल रहा है। नमक अभी तक आयोडीन मिक्स आ रहा था, अब आयरन और आयोडीन मिक्स देने का काम। वनस्पति तेल और दूध को विटामिन ए और विटामिन डी से फोर्टिफाइड करके देने का काम। तो ये कुछ महत्वपूर्ण आहार के विषय में थे। अगर हम बच्चे को अहितकर आहार देते हैं तो क्या हो, जो बच्चे के लिए इम्प्रॉपर फूड है अगर वो दिया गया तो उसका दुष्परिणाम क्या मिलेगा, मस्तिष्क की क्रियाशीलता में कमी आए, याददाश्त में कमी आ सकती है, एकाग्रता में कमी आ सकती है, मेटाबॉलिक जो शरीर की प्रक्रिया है उसमें कमी आ सकती है, व्यायाम शक्ति में कमी आ सकती है, अनिद्रा हो सकती है और मूड की प्रॉब्लम हो। गुरुजी समय की सीमा है गुरुजी, बस समाप्त कर रहा हूँ। शीघ्र ठोस आहार देना या 6 महीने के पहले ही हमें ठोस आहार देना शुरू कर दिया तो फूड इंटॉलरेंस, फूड एलर्जी, न्यूट्रिशनल डाइट इनकी रिस्क ऑफ इलनेस हो सकता है। और ठोस आहार देने में अगर हमें विलम्ब कर दिया 6 महीने 7-8-9-10 महीने के बाद हमने 7.5-8 साल तक बच्चे को दूध पर रखा तो परिणाम क्या होगा, तो रिक्वायरमेंट है न्यूट्रिशन की वो कम मिलेगी बच्चे को, तो न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट उसका कम हो जाएगा, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट घट जाएगी, विटामिन ए की, डी की, बी की और माल न्यूट्रिशन। तो अंतिम समय मैं अंतिम वाक्य के रूप में कहना चाहूंगा कि बच्चों को प्लीज बाजार में उपलब्ध के मत दीजिए,
फास्ट फूड मत दीजिए, अवॉइड कीजिए, एनर्जी पाउडर्स मत दीजिए, ये तीनों चीजें रिच कार्बोहाइड्रेट शुगर होती है। देखा होगा डिब्बे पे कि बादाम मिला हुआ है, फ्रूट मिला हुआ है, काजू मिला हुआ है, लेकिन उसकी मात्रा पे कभी ध्यान दीजिए, उसको ना चॉकलेट काफी बिस्कुट मत दीजिए, केमिकल प्रिजर्वेटिव खाद्य पदार्थ मत दीजिए, और मोबाइल का उपयोग करें। धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद गुरु जी, बहुत बहुत आभार। इस कार्यक्रम में जुड़े हुए हमारे साथ प्रोफेसर नीलम गुप्ता मैडम, राजकीय आयुर्वेदिक कॉलेज वाराणसी से प्रधानाचार्य, प्रोफेसर बीएम सिंह सर काशी हिंदू विश्वविद्यालय से, डॉक्टर विवेक सिंह चिकित्सा अधिकारी मिर्जापुर, डॉक्टर जयशंकर प्रसाद जी, डॉक्टर लक्ष्मी सिंह जी, डॉक्टर तृप्ति अग्रवाल मैडम चौधरी ब्रह्म प्रकाश संस्थान नई दिल्ली से हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, डॉक्टर सी एल उपाध्याय सर हमारे साथ जुड़े हैं, आपका भी हार्दिक स्वागत है, डॉक्टर आर एस खत्री जी काशी हिंदू विश्वविद्यालय से, डॉक्टर एस पी त्रिपाठी, डॉक्टर वीरेंद्र सिंह सर, प्रोफेसर कल्पना पटेल मैडम जामनगर से, मैडम का बहुत ही अच्छा कल एडोलेसेंट केयर इन गर्ल्स पे बहुत अच्छा प्रबोधन कल रहा, डॉक्टर विपुल नारायण जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, काशी प्रांत के सहसचिव हैं, और अभी अभी हमारे साथ जुड़े हुए हैं हमारे आरोग्य भारती के राष्ट्रीय संगठन सचिव डॉक्टर अशोक वाचन्य जी भाई साहब, अभी मुझे दिखे थे भाई साहब, मैं आपका भी इस कार्यक्रम में भाई साहब हार्दिक स्वागत करता हूं। कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं अगले वक्ता के रूप में राजकीय स्नातकोत्तर आयुर्वेद महाविद्यालय लखनऊ से कौमार वृत्त के विभागाध्यक्ष प्रोफेसर मिथिलेश वर्मा सर को आमंत्रित करता हूं, जो सिग्निफिकेंस ऑफ स्वर्ण प्राशन इन करंट सिनेरियो इस विषय पर अपनी बात रखेंगे। मैं अगले वक्ता के रूप में आमंत्रित करता हूँ प्रोफेसर मिथिलेश वर्मा सर को। सर आप दो नंबर से हैं, किससे आपको अनम्यूट करना है? सर मैंने आपको एक नंबर अनम्यूट किया हुआ है सर। हेलो जी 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 सर आवाज आ रही है। आज के वेबिनार में उपस्थित प्रोफेसर एमएलबी भट्ट सर, कुलपति जान मित्तल विश्वविद्यालय लखनऊ, आदरणीय डॉक्टर नील बासु जी, प्रेसिडेंट आरोग्य भारती काशी क्षेत्र, श्री भावनीकांत मिश्रा जी योगा एक्सपर्ट, प्रोफेसर डीएल मिश्रा सर, हमारे गुरु जी, प्रोफेसर सर डॉक्टर शांत गुप्ता आशीष कराए, डॉक्टर मुनीष पांडे जी सेक्रेटरी आरोग्य भारती मिर्जापुर से, एवं उत्तर प्रदेश के गवर्नमेंट आयुर्वेदिक कॉलेजों में कार्य करते हुए समस्त विभागाध्यक्ष डॉक्टर बीके सिंह जी, डॉक्टर डीएस शर्मा जी, डॉक्टर के एन उपाध्याय जी, डॉक्टर महेश जी, डॉक्टर भारती, योग सभी शिक्षक, मैं आप सभी का तो सहृदय प्रणाम करता हूँ। प्रोडक्शन आज टॉपिक दिया गया हमें बोलने के लिए, तो जैसा कि हमारे गुरुजी ने सबसे पहले आहार निद्रा और ब्रह्मचर्य से प्रारंभ किया था, निश्चित रूप से मैं भी चाहूंगा कि मैं भी वहीं से प्रारंभ करता हूं। आहार निद्रा एवं ब्रह्मचर्य ये तीन उपस्तंभ है, थ्री पिलर्स है, और इस पिलर्स का मतलब यही होता है कि अगर ये तीनों बैलेंस में है तो निश्चित रूप से
हेल्थ के लिए अच्छा है या हेल्दी लाइफ होगी। स्पेशली अगर हम चाइल्डहुड एज के लिए देखें तो मैं तो मानता हूँ ये तीनों उपशम शायद बच्चे के ही पैकेज में या चाइल्डहुड लाइफ के लिए ही सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है और सर्वशक्ति भी है ये तीनों उपशम जो है, चाहे हम आहार की बात करें, चाहे निद्रा की बात करें, चाहे ब्रह्मचर्य की बात करें। जैसा पहले अगर फर्स्ट आहार को अगर हम देखें तो आहार ही मुख्य रूप से अगर चाइल्डहुड एज में देखें तो आहार ही आहार ऐसा है कि जो टाइम टू टाइम वेरी करता है, ये फिक्स नहीं है। अगर एडल्ट में देखें तो कुछ भी खा ले वो चल जाएगा, लेकिन अगर चाइल्डहुड एज है तो उसके लिए सारा भोजन जो एक एडल्ट ले सकता है वो शायद बच्चा नहीं ले पाएगा। तो इसलिए सबसे ज्यादा महत्व आहार का बच्चों के लिए है, क्योंकि उसको जन्म से लेकर, जैसे कि पहले अभी प्रोफेसर डी एन मिश्रा सर जी ने बताया कि जन्म के पश्चात एक वर्ष तक क्षीराद और फिर क्षीरानाद और फिर अनाद। तो अगर हम क्षीराद को चाहे अन्न देना तो नहीं दे सकते हैं, वो संभव नहीं है, पॉसिबल नहीं है। तो मुख्य रूप से आहार का बहुत ही महत्व है बच्चों के लिए। और इसी तरह से निद्रा अगर देखें तो अगर एडल्ट में देखें तो वो अगर दो चार घंटे कम बेसी सो लेता है तो शायद चल आला प्रभाव वहां भी पड़ता है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन अगर बालक के परिप्रेक्ष्य में देखें तो जन्म से लेकर अगर पूरे चाइल्डहुड एज में देखें तो निद्रा भी उसकी बैरी करती है। अगर एक बच्चा है, अगर आपने तुरंत नियोनेट है, अगर आपने उसको 16 से 20 घंटे की अगर नींद ले रहा है तो उसके निश्चित रूप से स्वास्थ्य को प्रभावित करता है, तो निद्रा का भी बहुत महत्व है। और तीसरी चीज है ब्रह्मचर्य तो लोग लेकर के कहीं कहीं इसको ब्रह्मचर्य को अब्रह्मचर्य के रूप में भी मानते हैं। वो कुछ भी हो, वो आप ब्रह्मचर्य का पालन चाहे वो अब्रह्मचर्य या ब्रह्मचर्य के रूप में हो, लेकिन बच्चों के परिप्रेक्ष्य में ये 100% है कि बच्चे को ब्रह्मचर्य का पालन करना ही चाहिए। पूरे चाइल्डहुड एज तक जब तक उसकी एज है तब तक ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। अब आयुर्वेद ये कहता है कि अगर हमने ये तीनों का पालन कर लिया, आहार निद्रा और ब्रह्मचर्य का पालन कर लिया, तो हम उसे हेल्दी रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे और बिना किसी बाधा के हमारा जीवन आगे बढ़ेगा। लेकिन और फिर हमको शायद हम बीमार भी ना पड़े अगर ठीक तरह से इनका सदुपयोग करते हैं, लेकिन बीमार क्यों पड़ते हैं वो हमारी ही कमी है कि हम मोस्टली अगर 80-90% देखें तो जो हम बीमार पड़ते हैं उसमें भी हमारी कमी है, या बच्चों के परिप्रेक्ष्य में देखें तब भी हमारी कमी है, क्योंकि हम उन्हें उचित तरह से पोषण नहीं दे रहे हैं। तो उसमें अगर देखें, आज के परिप्रेक्ष्य में देखें, बच्चों के परिप्रेक्ष्य में अगर आप देखें तो जैसे सेडेंटरी लाइफ स्टाइल आजकल के, या अल्टरनेट डाइट हैबिट, या ग्रेजुअल चेंज इन एनवायरमेंट, या स्ट्रेस फॉर ओवरलोडिंग एडल्ट्रेशन, ये मेन मुख्य रूप से ये चीजें हैं जिनको कहीं ना कहीं हम उन पर थोप रहे हैं, हम उनको प्रेशराइज कर रहे हैं। दरअसल हम उनको बीमार होने के लिए ही प्रेशराइज कर रहे हैं। एक एक चीज को अगर मैं बताऊं, या मुख्य रूप से, या जैसे हम ओवरलोडिंग की बात करें, बच्चा जैसे ही 2 साल का 2.5 साल का होगा, नहीं भेजो इसको स्कूल भेजो, और बच्चा 1-2 में पहुंचेगा तो पता चला उसके बिस्तर का, उसके जो है बैग का वजन जो है उसके वजन से भी ज्यादा कभी कभी हो जाता है। हम अपने बच्चे को ये नहीं, बच्चा अगर क्लास में पढ़ता है, 30 बच्चे का क्लास है तो 30 बच्चे में हमारा बच्चा फर्स्ट आना चाहिए, हम उसके ऊपर प्रेशर डाले चले जा रहे हैं। और शायद उन चीजों का फर्क है कि हम उसके ग्रोथ एंड डेवलप को हैम्पर कर रहे हैं, दबा रहे हैं। तो इसलिए कहीं ना कहीं, और यही ये जो कारण है, यही निज और आगंतुक व्याधियों के कारण भी है, जो बच्चे में जो व्याधियां हो रही है, और यही सब मिलकर के उसके व्याधियों का कारण भी बनती है।
तो एक तरह से अगर देखें तो निर्बाध रूप से जो बच्चा ग्रो कर सकता है, डेवलप कर सकता है, उसकी शारीरिक और मानसिक स्थिति अच्छी हो सकती है, हम ही उसमें जो है बाधा बनकर उसको रोकते हैं। आपने देखा होगा चाहे हमारे ही बच्चे क्यों ना हो, अगर वो टॉफी खाने लायक नहीं है, चॉकलेट खाने लायक नहीं है, तो जब तक खाने लायक नहीं रहता तो हम कहते नहीं बेटा टॉफी खाओगे, चॉकलेट खाओगे, और जब उसकी आदत पड़ जाती है तब कहते नहीं बेटा ये नुकसान करेगा, इसको खाओगे वो नुकसान करेगा। तो शायद कहीं ना कहीं हम उसमें एक बहुत बड़ा कारण है और हम उनकी लाइफ को निश्चित रूप से दबा रहे हैं और उनके विकास को धीरे धीरे अवरोधित कर रहे हैं। जब ग्रोथ है ये डेवलपमेंट जो हैम्पर करेगा तो निश्चित रूप से जो है ये हमारे लिए भी, और चाहे पेरेंट के लिए कहिए आप, चाहे फिजिशियन के लिए कहिए, चाहे गवर्नमेंट के लिए कहिए, ये तीनों लोग के लिए एक विशेष रूप से बर्डन का कार्य कर रहा है ये सारी चीजें कि, और ये हमारी एक समस्या हो जा रही है कि आखिर हम इसको दूर करें क्या। मुख्य रूप से ये बर्डन अगर देखें तो जैसा कि अभी कुपोषण के ऊपर सर ने बहुत अच्छा लेक्चर दिया, तो कुपोषण के बारे में मैं बता थोड़ा सा अपना व्यू रखना चाहूंगा। कुपोषण शायद इससे नहीं होता कि किसी के घर में अनाज नहीं है, हालांकि ये भी एक बहुत बड़ा कारण है कि उसके घर में खाने को अनाज नहीं मिलता है, लेकिन मुख्य रूप से जो कुपोषण का कारण मिलता है मेरे ख्याल से हम सही अनाज का सेवन उसे नहीं करा पा रहे, इसीलिए वो कुपोषित हो रहा है। कोई जरूरी नहीं है कि बहुत महंगी चीजें जब तक ना दे तब तक उसका पोषण नहीं होगा, बहुत सी ऐसी सस्ती चीजें हैं जैसा कि सर ने भी बताया, बहुत से ऑप्शन बताए कि अगर इन इन चीजों को दें तो शायद हम उसका अच्छी तरह से पोषण कर सकते हैं। मोस्टली कुपोषण में देखें तो सबसे ज्यादा कुपोषण से जो पोषित होता है बच्चा उसमें प्रोटीन डिफिशियंसी होती है। प्रोटीन की डिफिशियंसी के लिए ऐसा नहीं है कि बहुत जरूरी है जो बहुत महंगी चीजें हैं, बहुत सस्ती चीजें भी आते हैं जिनका जिक्र हमारे गुरु जी ने कर दिया है, तो बहुत ज्यादा उसमें हम नहीं जाएंगे। दूसरी चीज मैं एक चीज ये बता दूं कि आजकल जितने डिजीज हो रही है मोस्टली अगर आप देखें तो उसमें इस तरह के एपिडेमिक या पैंडेमिक डिजीज जो हमारे सामने आ रही है, जो एक महामारी के ऊपर आ रही है, जो पूरे सबको प्रभावित कर रही है, जैसे कि मैं आपको उदाहरण दूं चमकी बुखार, अगर मुजफ्फरपुर में आप देखें अभी विगत कुछ दिन पहलों की कुछ एक साल पहले की बात है कि चमकी बुखार अगर आपने ठीक से ऑब्जर्व किया हो वो सारे बच्चों को, तो लगेगा कि वो चमकी बुखार में मैक्सिमम जो पीड़ित व्यक्ति थे वो गरीब परिवार से थे, शायद एक ऐसे गार्जियन को आपने देखा हो कि जिनके शर्ट और पैंट या कपड़े ठीक ठाक हो, बेचारे लग रहे थे कि नहीं यहाँ कुपोषण है, तो निश्चित रूप से। और लास्ट तक अगर आपने ऑब्जर्व किया हो चाहे टीवी चैनलों पर चाहे कई रिपोर्ट में, तो बहुत दिनों तक ये रुपये नहीं हो पाया कि आखिर इसका कारण क्या था। इन्फेक्शन भी शुरू में बहुत कुछ क्लियर नहीं हुआ, बाद में कहीं कुछ आया था कि नहीं यहाँ पर कुछ इस तरह का बैक्टीरियल इन्फेक्शन था, लेकिन वास्तविकता यही थी कि उसमें मुख्य रूप से जो जिम्मेदार था वो कुपोषण था। कुपोषण रोकने के लिए कुछ जैसे अभी हमने अपने यहाँ जो है शिग्रू के ऊपर शुरू किया है, बच्चों को शिग्रू की लीव देना शुरू किया है, अगर आप कंटेंट देखें तो उसमें सारी जो चाहे आप विटामिन की बात कर लें, चाहे मिनरल की बात कर लें, चाहे आप प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट की बात कर लें, हर चीज प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। बहुत ही सिंपल प्लांट, उसकी टहनियों को काट कर लगा दें और कहीं भी लगा दें वो उग जाता है, अगर वो उनकी पत्तियों का प्रयोग कुछ ना करें हम उनके आटे में मिला दें तो शायद हम उसको कुपोषण को कुपोषण से काफी हद तक बता सकते हैं। तो ये तो रहा कुपोषण, इसका मतलब ये हुआ कि आहार निद्रा ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए भी चलते हैं तो कुछ हमारी बाह्य परिस्थितियां ऐसी हैं कि नहीं कहीं ना कहीं हम कुछ परसेंटेज में निश्चित रूप से चाहे हम हो चाहे हमारे बच्चे हो वो उनको रोग से पीड़ित होना ही है, और उसी रोग से पीड़ित होने के लिए पीड़ित जो बच्चे थे उनके लिए भी हमारे महर्षियों ने काफी विचार किया और
कहा नहीं, अगर ये भी साम्यावस्था में काफी हद तक चलता है फिर भी हमें इसी के ऊपर नहीं बल्कि इसकी रोकने के ऊपर भी विचार करना चाहिए। तो अगर आपने पढ़ा हो काश्यप क्या लेहन, अगर आप पढ़ा हो तो लेहन उसका एक अल्टरनेटिव मेथड था कि अगर इन परिस्थितियों के बाद भी बच्चे को कोई दिक्कत आती है तो उससे बचाव के लिए पहले से ही हम लेहन का प्रयोग करें और उसी लेहन का मुख्य रूप से ये अंश है स्वर्ण प्राशन जिसकी हम परिचर्या कर रहे हैं। लेहन भी देखें तो सबको लेहन कराने की बात नहीं कही गई है, वहां पर भी बताया गया है कि किसको लेहन आप करा सकते हैं किसको लेहन नहीं करा सकते। कोई बिल्कुल मालनरिस बच्चा हो जिसका डाइजेस्ट की पावर बिल्कुल पुअर हो तो वहां भी मुख्य रूप से लेहन कराने की चर्चा नहीं है। हमें निश्चित रूप से लेहन के साथ उसके कुपोषण पर ध्यान देना होगा और कुपोषण को भी इम्प्रूव करना होगा और जब तक हम जो है अंडर न्यूट्रिशन या माल न्यूट्रिशन को करेक्ट नहीं करेंगे तब तक हमको उचित फल उससे नहीं मिलेगा। अब आते हैं स्वर्ण प्राशन के ऊपर, तो स्वर्ण प्राशन मुख्य रूप से अगर देखें तो जो उसके उसके जो लाभ बताए गए हैं वो है मेधा अग्नि बल वर्धनम। ये तीन चीजें प्रथम लाइन शो करती है कि उसका उसके मेधा की वृद्धि होती है अग्नि की वृद्धि होती है और बल की वृद्धि होती है। अग्नि की वृद्धि बहुत इंपॉर्टेंट है, जब तक अग्नि की वृद्धि नहीं होगी तब तक निश्चित रूप से चाहे आप कुछ भी उसको दे दीजिए खाने पानी पीने के लिए ना तो वो चीजें डाइजेस्ट होगी और ना तो वो एब्जॉर्ब होगी और जब एब्जॉर्ब भी नहीं होगी तो निश्चित रूप से वो न्यूट्रिशन उसके बॉडी को नहीं मिलेगा। तो मुख्य रूप से अग्नि को बढ़ाते हुए बल का भी वर्धन करता है और मेधा, ये दो एस्पेक्ट जो स्वर्ण प्राशन से मिलते हैं ये इसकी सबसे बड़ी खासियत कि एक तो बुद्धि को भी बढ़ा रही है और दो चीजें बहुत महत्वपूर्ण है मनुष्य के जीवन में बुद्धि और बल। अगर ये दोनों चीजें आपके पास आ गई तो शायद बहुत कुछ की जरूरत नहीं पड़ती, ये अधिकतर सवालों के जवाब यही दोनों चीजें दे देती है और ये दोनों गुण मुख्य रूप से स्वर्ण के अंदर उपलब्ध होता है और जब ये दोनों गुण बढ़ते हैं तो निश्चित रूप से आयुष्यम हो जाता है, बच्चे की आयु बढ़ती है। निश्चित रूप से अगर बच्चा बीमारियों से ग्रसित नहीं होगा और उसका विकास या पोषण उचित रूप से होगा तो निश्चित रूप से वो लंबी आयु तक जीवित रहेगा। ग्रह नाशक भी बताया गया है, ग्रह का मुख्य रूप से जो हम करते हैं वो है अभिशंतस्य लक्षण के केवलम सास चक्षुषा, ऐसी जीव यहाँ जिसे हम जो है खुली आंखों से नहीं देख सकते, जिसका आकलन हम खुली आंखों से नहीं कर सकते उसका आकलन केवल जो शास्त्र में उसके लक्षण बताए गए जो चक्षु जो वर्णित हैं जो चीजें वर्णित हैं जो उनके लक्षण वर्णित हैं जो उनके और चीजें जिनको हम खुली आंखों से नहीं देख पाते तो जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है तो शायद उन्हीं के बारे में ये है। इस तरह से ये तीन चीजों में मुख्य रूप से ये लाभदायी होता है। स्वर्ण अगर देखें तो स्वर्ण का मुख जो है मधुर विपाक होता है, शीत वीर होता है, ये बल्य होता है, मेधा वर्धक होता है और रसायन होता है। तो इन गुणों के कारण ये स्वर्ण का प्रयोग हम करते हैं और इसके साथ जो बेसिक जो काश्यप संहिता में जो स्वर्ण प्राशन करने का प्रावधान है वो मुख्य रूप से काश्यप संहिता में यही है कि हम वहां पर जो है स्वर्ण मधु और घृत का प्रयोग करेंगे और यही वहां जो स्वर्ण प्राशन का वर्णन है यही उसके तीन ही मुख्य रूप से कंटेंट है। मुख्य रूप से स्वर्ण को है कि आप स्वर्ण को चूर्ण बनाना है, चूर्ण बनाने के लिए अच्छा फिर थोड़ा सा इसको बाद में क्लियर करते हैं। इसके बाद घृत आता है जहां हम गोघृत का प्रयोग करते हैं मुख्य रूप से देखिए तो त्रिदोष सामक, अगर आयुर्वेदिक दृष्टिकोण से देखिए तो त्रिदोष सामक है और बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो इम्यूनिटी लेवल पर काम करती है लाइक ओमेगा 369 फैटी एसिड हुआ, विटामिन ई हुआ,
शहद प्रयोग करते हैं, जिसको मल्टीपल सोर्स है विटामिन का, मिनरल्स का, और विभिन्न एक तो हम शहद का जो कलेक्शन होता है विभिन्न फ्लावर से जो है मधुमक्खियों द्वारा किया जाता है, तो इस तरह से एंटी एलर्जिक के रूप में भी काम करता है। तो ये मुख्य रूप से ये तो तीन कंटेंट जो बताए गए हैं स्वर्ण प्राशन में प्रयोग करने के लिए वो जरूरी है। नेक्स्ट चीज आती है कि प्रिपरेशन, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जो है कि प्रिपेयर्ड कैसे करें। हम गलती प्रिपरेशन में ही करते हैं, तो निश्चित रूप से प्रिपरेशन के लिए एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग जो उसका प्रोसीजर है, जो उसका शास्त्रोक्त विधान है बनाने का, उसका प्रयोग करना चाहिए। तो बनाने का विधान क्या है? मुख्य रूप से स्वर्ण को दो तरह से प्रयोग करने के लिए वर्णन किया गया। एक तो है कि स्वर्ण को पत्थर पर घिस ले, थोड़ी सी पानी के बूंदे लेकर, वो चार बूंदे लेकर, दो बूंदे लेकर के पानी में उसको पानी की बूंदे लेकर स्वर्ण को पत्थर पर घिस करके, और वो जो निकलता है उसको फिर मधु और घृत में मिलाए। घिसने के बाद सर 5 मिनट बचे, कोई बात नहीं सर, ठीक है, ओके, थैंक यू सर। तो उसको सर कंटिन्यू करिए सर, अभी है 5 मिनट सर। ठीक है सर, कोई बात नहीं। तो उसको घिसकर आप उसको चटाएं, और दूसरा मेथड है चूर्ण करके चटाएं। चूर्ण देने का विधान है, तो चूर्ण हम भस्म बना करके ही उसको दे सकते हैं। तो जो उसका प्रोसीजर है, अब जब बन गया, आपने घिस लिया उसको, या तो घिस करके चूर्ण कर लिया, या तो भस्म करके चूर्ण कर लिया, और फिर उसको मधु घृत के साथ मिला करके उसका पान कराया। लेकिन घिसने के बाद या अगर आपने स्वर्ण भस्म प्रयोग किया है, तो स्पेशली स्वर्ण भस्म में आपको ये ध्यान देना पड़ेगा कि क्या वो मॉडर्न और आयुर्वेदिक पैरामीटर पर वो स्वर्ण भस्म ठीक है। जो भी भस्म की परीक्षाएं बताई गई है, क्या वो उस पर खरा उतरता है, या मॉडर्न पैरामीटर जो भी 25 से 30 है NM के मध्य उसका वो होना चाहिए, क्या उसके 20 है, ये बहुत जरूरी है। स्वर्ण के मामले में, स्पेशली मेटल के मामले में ये कहना बड़ा मुश्किल होता है। इसलिए अगर आप स्वर्ण भस्म प्रयोग कर रहे हैं, ये जरूरी है कि आप उसको इतना घिसें ग्रेड के साथ कि आप अगर उसको लिक्विड फॉर्म में करके थोड़ी देर के लिए रखें, तो नीचे उसके कण दिखाई नहीं देने चाहिए। तब आप वो एक लगे, तब वो उसकी पहचान होगी कि नहीं ये अब प्रयोग के लायक है, तो बहुत जरूरी है। दूसरी चीज आती है यूज ऑफ अदर थिंग्स। स्वर्ण लोग अपनी अपनी तरह से बना रहे, स्वर्ण राष्ट्र अपनी तरह से बना रहे लोग, कोई कुछ भी मिला दे रहा है ये। लेकिन मैं आपको स्पेशली जो हम लोग काम कर रहे हैं, प्रदेश लेवल पे काम कर रहे हैं, हम आपको ये बताना चाहेंगे कि कभी भी ऐसे प्रयोग मत करिए बिना किसी एथिकल कमेटी की परमिशन के। किसी भी किसी दूसरी चीज को आप उसमें मिलाकर किसी को दे नहीं सकते हैं अपने बचाव के लिए। ये मैं आप सबको अपने बचाव के लिए कहता हूँ। या तो आपको दूसरी चीजों के साथ अगर स्वर्ण का प्रयोग करना है, तो आप एथिकल कमेटी से पहले उसको पास कराइए और फिर करिए, फिर कोई रोक नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर नहीं है तो ऐसा मत करिए। जो हमने जो 8 कॉलेज में चलवाया, पहले अपने यहाँ उसको हमने काम किया, उस पर रिसर्च के अंडर रखा, एथिकल कमेटी से परमिशन ली, और दो तीन हमारे वहाँ तो तीन उस पर योगों पर, स्वर्ण के योगों पर हमारे यहाँ रिसर्च हो चुकी है और रिजल्ट भी बहुत अच्छे हैं। तो चूंकि समय की भी सीमा है, इसलिए थोड़ा सा डिस्कस करना चाहेंगे कि ड्यूरेशन कितने दिनों तक दें। तो मुख्य रूप से पुष्य नक्षत्र की बात आती है कि पुष्य नक्षत्र में दें, लेकिन बालकों के परिप्रेक्ष्य में कहीं पुष्य नक्षत्र वर्णित नहीं है कि हमें बालकों को पुष्य नक्षत्र में कराना है। गर्भिणी के लिए ये वर्णन आया है कि पुष्य नक्षत्र सबसे उचित होता है स्वर्ण प्राशन के लिए, और उसी को हम लेते हुए बालकों में भी पुष्य नक्षत्र स्वर्ण प्राशन।
तो सुन प्रसन्न, पहली बात अगर ठीक तरह से आपने उसको प्रिपेयर किया है तो बिना डरे आप प्रयोग कर सकते हैं, चाहे तो आप उस नक्षत्र में कर रहे हैं उस नक्षत्र में भी ज्यादा दिनों तक ना दें, और या एक महीने तक दिलाए मेधा स्पेशली मेधा के लिए, मेधा और बल के लिए है कि अगर आपको बढ़ाना है मेधा और बल तो एक महीने तक उसको स्वर्णप्रासन कराना चाहिए, और छह महीने के लिए बताया है कि नहीं वो श्रुतधर हो जाता है अगर आप छह महीने तक। यहाँ ये जरूर एक चीज मैं पॉइंट करूंगा कि मात्रा उसकी बहुत इंपॉर्टेंट है। नॉर्मली हम जो मात्रा प्रयोग करते हैं वो शास्त्रों से या जो भी मात्रा है उसमें एक से पांच, पांच साल तक के बच्चों के लिए हमने 1 mg रखा है और 5 साल के बाद 2 mg, लेकिन अब ये 1 mg की मात्रा जो है ये आप रेगुलर यूज में रखिए, एक महीने देना हो या 6 महीने देना हो। अगर आप सिर्फ उस नक्षत्र में करा रहे हैं तो इसकी मात्रा डबल कर दें। बहुत लोग हमसे जब हम कहीं बोलते हैं तो लोग हमसे ये भी सवाल करते हैं कि क्या जब आप बच्चों में स्वर्ण प्राशन करा रहे हैं और इसके लाभ बता रहे हैं तो क्या इसके लाभ बड़ों में भी है। निश्चित रूप से ये रिसर्च का विषय है, लेकिन ये कहने में मुझे बहुत संकोच नहीं है कि अगर बड़ों में भी दिया जाए तो शायद बेहतर रिजल्ट निकलेंगे। और हम सभी को मिलकर, हम चूंकि कॉलेजों में हम सभी लोग मिलकर इस पर काम कर रहे हैं, आयुर्वेदिक कॉलेज लखनऊ उसी नगर में भी 1 साल तक प्रोग्राम चलाया है स्पेशली वहां पर इन्फेक्शन को रोकने के लिए, वहां भी हमारे परिणाम बहुत अच्छे हैं। हम सभी लोग मिलकर इस पर आगे काम कर रहे हैं और धीरे धीरे जो हमारा कुमार वित्त विभाग इतना पिछड़ा था, शायद कोई नाम भी नहीं जानता था इसका पहले कि, या शायद कोई पूछने भी नहीं आता था, आज हम लोगों की मेहनत से हम सभी जितने भी शिक्षक हैं, चाहे वो विभागाध्यक्ष हो, चाहे हमारे लीडर्स हो, चाहे लेक्चरर्स हो, सभी के सहयोग से हम लोगों ने एक निश्चित रूप से कुछ ये कार्य करने के लिए ठाना है। यही नहीं, बहुत से क्षेत्र हैं हम लोगों को कार्य करने के लिए और हम लोग आगे भी करेंगे, और क्योंकि समय की गरिमा को देखते हुए मैं आप सभी लोगों को धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ कि आपने इस प्लेटफॉर्म पर मुझे अपने बातें रखने का अवसर दिया। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद सर। निश्चित ही स्वर्ण प्राशन जो विधा आयुर्वेद में बताई गई है बहुत ही लाभकारी है, और कभी कभी मेरे मन में आता है जब इतना इसका लाभ है तो जहाँ पे वैक्सीनेशन होता है गवर्नमेंट सेंटर पे हॉस्पिटल्स में, तो वहाँ पे स्वर्ण प्राशन संस्कार एलोपैथिक सेंटर पे भी होना चाहिए जहाँ वैक्सीनेशन कराया जाता है, और ऐसा होना चाहिए। हमारे साथ किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर भट्ट सर नहीं जुड़ पाए हैं किन्हीं कारणों से, कोविड में व्यस्तता की वजह से। उनके द्वारा भी स्वर्ण प्राशन के क्षेत्र में बहुत ही अधिक, मतलब मैंने जहाँ तक सुना है कि उन्होंने बहुत अधिक कार्य किया है, हमारे साथ जुड़ नहीं पाया, अन्यथा वो अपने द्वारा किए गए कार्यों को यहाँ पे विस्तृत रूप से जरूर रखते। आपके महत्वपूर्ण उद्बोधन के लिए, प्रबोधन के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। कौमारवृत्त हमेशा से वरीयता रही है, काश्यप ने उसको प्रथम स्थान पर रखा है और कभी भी पिछड़ा नहीं रहा है। मैं नहीं मानता हूँ कौमारवृत्त, क्योंकि कौमारवृत्त से ही अन्य ब्रांचेस निकले हुए हैं जहाँ तक मुझे लगता है। अभी सर ने कहा भी कि जिनकी चिकित्सा आप लोग यानी बाल रोग वाले करते हैं उन्हीं की चिकित्सा अन्य अष्टांग आयुर्वेद में किया जाता है। मैं डॉक्टर रीता खन्ना मैडम का भी हार्दिक स्वागत करता हूँ, डॉक्टर अंजना सक्सेना मैम, डॉक्टर पवन विश्वकर्मा जी, डॉक्टर मीनाक्षी जी आरोग्य भारती काशी प्रांत से, डॉक्टर के एन उपाध्याय जी, डॉक्टर अभय नारायण तिवारी सर आपका भी हार्दिक स्वागत है, आप अवध प्रांत से, आरोग्य भारती अवध प्रांत से, डॉक्टर लवकुश निगम जी आपका भी स्वागत है, डॉक्टर सी एल उपाध्याय जी, डॉक्टर पवित्र कुमार मोहंता जी पूर्वी उड़ीसा प्रांत अध्यक्ष आपका भी इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है, डॉक्टर हरिशंकर जी आपका भी स्वागत है। समय ज़्यादा न लेते हुए मैं अपने अगले वक्ता के रूप में आमंत्रित करूँगा डॉक्टर प्रशांत गुप्ता सर को, जो कि आरोग्य भारती नेशनल एग्जीक्यूटिव मेंबर भी हैं और वर्तमान समय में राजकीय आयुर्वेदिक महाविद्यालय रायपुर में कौमारवृत्त विभाग में रीडर के एसोसिएट प्रोफेसर के पद पर शोभायमान हैं।
इसके पहले सर राजकीय स्नातकोत्तर आयुर्वेद महाविद्यालय पीलीभीत में भी सेवारत रह चुके हैं। अधिक समय ना लेते हुए मैं सर को आमंत्रित करता हूं कि अपने विषय इनहेंसिंग इंटेलिजेंस इन चिल्ड्रेन थ्रू आयुर्वेदा इस विषय पे अपना महत्वपूर्ण उद्बोधन प्रस्तुत करेंगे। धन्यवाद अवनीश जी। मैं कार्यक्रम में उपस्थित आरोग्य भारती के राष्ट्रीय संगठन मंत्री श्रीमान डॉक्टर अशोक जी वार्ष्णेय, किसी कारण से ना जुड़ पाने वाले हमारे ऐसे कुलपति महोदय, किंग जॉर्ज मेडिकल विश्वविद्यालय के कुलपति महोदय एमएलबी भट्ट साहब, काशी प्रांत के अध्यक्ष डॉक्टर श्री इंद्रनील जी बसु, सचिव डॉक्टर अवस्थी जी, मेरे पूर्व के वक्ता और हम सभी के गुरु प्रोफेसर डी एन मिश्रा सर, प्रोफेसर मिथिलेश सर, श्रीमान भामिनी मिश्र जी, आरोग्य भारती और अन्य संगठनों के कार्यकर्तागण, बंधु और भगनी, मुझे जो विषय दिया गया था वो था एनहेंसिंग इंटेलिजेंस इन चिल्ड्रन थ्रू आयुर्वेदा। तीन शब्द आते हैं नॉर्मली, पहला एनहेंसिंग, दूसरा इंटेलिजेंस और तीसरा आयुर्वेद। तो अगर हम इंटेलिजेंस की बात करें तो इंटेलिजेंस मतलब क्या है? अच्छे नंबर लाना, क्लास में फर्स्ट आना, पहले टॉपर्स में रहना, इज इट एक्चुअली ए इंटेलिजेंस? तो यदि आप देखेंगे तो आई थिंक ऑल शुड म्यूट देमसेल्फ। यस सर, यस सर। तो आप देखेंगे तो ध्यान देंगे ये बात, तो आपको समझ में आती है कि एक क्लास में एक टॉपर भी होता है, लेकिन साथ में एक ऐसा लड़का भी होता है जो बहुत अच्छा नृत्य कर सकता है, बहुत अच्छा गाना गा सकता है, कोई बहुत अच्छे बहाने लगा सकता है, कोई बिना काम के भी गुरुजी को सेटल कर सकता है, वो डांट नहीं खाता है। तो ये सब क्या इंटेलिजेंस है या नहीं? तो इफ यू गो इन टू डिटेल इंटेलिजेंस की बात करें खाली, तो आप ध्यान दोगे कि इंटेलिजेंस सारे प्रकार की होती है और ये बेसिकली बायो साइकोलॉजिकल पोटेंशियल है। इट्स नॉट सिंपली ए इंटेलेक्ट, खाली इंटेलेक्ट नहीं, इसके बहुत सारे मनोदैहिक आयाम हो सकते हैं। अब इनको शुरुआत में बहुत छोटा छोटा सा बात करते हैं, आई थिंक मेरे पास समय भी शायद कम ही होगा, तो ध्यान देते हैं। तो विजुअल, देखने की इंटेलिजेंस, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। सेवन टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस में सबसे पहले तो यही आती है, और आप ध्यान देते हो, आप अपने पुराने स्थानों पर गांव में देहात में वापस जाते हैं, कभी मिलते हैं जाते हैं, तो कहते हैं कि ये देखो बाईं तरफ एक कुआ होता था, दाईं तरफ एक दुकान होती थी। दिस इज एक्चुअली विजुअल, वो ऐसे आपको नहीं ध्यान आएगा, बट एज सून एज यू गो टू दैट विजुअल प्लेस आपको इंटेलिजेंस काम आती है। आप ध्यान देते हो कि आप रास्ते पहचानते हो, आप जब ड्राइव करते हो तो ध्यान देते हो कि ड्राइवर्स आपसे अच्छे रास्ते जानते हैं ना। ऑल दीज थिंग्स हम अब इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं, दिस ये विजुअल विजुअल इंटेलिजेंस को इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं? हम बच्चों को भ्रमण पे लेके जाएं, छोटे शॉर्ट भ्रमण पे लेके जाएं, आसपास की वस्तुओं में, प्रकृति में, ऋतु आदि में जो परिवर्तन हो रहे हैं उनका अनुभव कराएं कि देखो अभी गर्मी है, अभी बारिश शुरू हुई, देखो ये ऋतु संध्या है, ये दिन संध्या है, ऐसे देखते हैं तो उनको अनुभव होने लगता है कि आसपास की चीजों को विजुलाइज करने में आसान होता है और धीरे धीरे उनकी विजुअल कैपेसिटी इंप्रूव होती है। आजकल हम देखते हैं गूगल मैप आ गया है, अब पहले हम देखते थे कि हम किसी से कहते थे भैया रास्ता पूछ लो, बट अब वो सहूलियत तो हो गई कि आदमी मिले नहीं मिले रास्ता मिल जाता है, लेकिन धीरे धीरे वो जो आपका न्यू कैंपस है वो धीरे धीरे रास्ते ही भूलना शुरू कर दिया है। अब नाउ यू नीड टू हैव डिपेंडेंट, एंड दिल्ली में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो डिपेंडेंट हैं उस रूट पे, सॉरी गूगल मैप पे, उस रूट पे जाने के लिए। तो दिस इज वन थिंग जो हमें रुकनी चाहिए, जो हमें कम करनी चाहिए, थोड़ा सा डिपेंडेंसी ओवर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कम करनी चाहिए। सेकंड होती है वर्बल, जो आजकल ज्यादा उपयोग में आ रही है। इनफैक्ट हम सारे स्कूल्स या जो भी
जो भी आज का इनपुट है या जो फोर्स है या पुश है, वो भाषा की इंटेलिजेंस, रीडिंग, राइटिंग, क्रिटिकल एनालिसिस, ये सब चीज पे ज्यादा ध्यान है। अब आप थोड़ा सा अपने पुराने समय में जाइए, आप ध्यान देते हैं कि जब जब आप आज भी आपको आपके स्कूल की, पहले स्कूल की, दूसरे स्कूल की सबकी प्रार्थनाएं याद हैं, वो हे शारदे माँ हो, हमको इतनी शक्ति हमें देना दाता, वो हो, कोई भी हो, वो आपको याद है, वो वर्बल इंटेलिजेंस है। कैसे इंप्रूव कर सकते हैं? पहले हम देखते थे, हम दादी के साथ बैठे हैं, नानी के साथ बैठे हैं, मम्मी पापा के साथ बैठे हैं, तो कहते थे कहानी सुना दो, और वो कहानियां आज तक बहुत हद तक हमें याद है। आज भी पेरेंट्स कहानियां सुनाते हैं, लेकिन एक पक्ष वो छोड़ देते हैं जो पुराने लोग करते थे कि अब तुम्हारी बारी। तो छोटे से बच्चे से क्रिएटिविटी क्रिएट कराने की बात कि भैया अब तुम सुनाओ कहानी, वही राजा रानी, वही जो भी सुनानी है, लेकिन तुम सुनाओ, कोई गीत सुनाओ। अच्छा वो दिन याद है आपको? पहले हम डेट ऑफ बर्थ बहुत याद रखा करते थे, अब तो उसका जन्मदिन, इसका जन्मदिन, आज उसका वो मैरिज एनिवर्सरी, ऐसे आ रही। अभी चीजें कम हुई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मे बी सोशल मीडिया, मे बी फेसबुक, अब हमें वहां देख के याद आता, अच्छा आज तो वो है जो हम पहले याद रख पाते थे, फोन नंबर याद नहीं रहते हैं। तो दीज आर, आई थिंक वी मस्ट हैव टू रिड्यूस सम बर्डन फ्रॉम दैट इंटेलिजेंस ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ये जो लॉजिकल या तर्क क्षमता है, वो ध्यान दो आप, तीसरी इंटेलिजेंस है, और कुछ कुछ क्षेत्रों में वो बहुत सुप्रीम है। भारत के कुछ क्षेत्रों में आप ध्यान देंगे तो आपको समझ में आएगा कि वहां के लोगों की, जैसे हरियाणा के लोगों की तर्क क्षमता बहुत अच्छी होती है, वो उसी उसी शब्द में से एक और तर्क निकाल सकते हैं। तो ये कैसे इंटेलिजेंसली डेवलप कर सकते हैं? बच्चों को प्लेग्राउंड में भेजा, डाइवर्सिटी क्रिएट हुई, कोई साउथ इंडिया का व्यक्ति है, कोई नॉर्थ इंडिया का व्यक्ति है। आज की डेट में सोसाइटीज में देयर इज लार्ज दिस डाइवर्सिटी, लेकिन इंटीग्रेशन नहीं, तो वी मस्ट हैव टू इनकॉर्पोरेट ऑल दिस इंटीग्रेशंस। चौथी है जो ग्रॉस मोटर एंड फाइन मोटर इंटेलिजेंस, जो आप ध्यान देते हो कि कुछ लोगों के हाथ बड़े फाइन ट्यून्ड होते हैं कि साहब वो खैरात में बड़ा अच्छा काम करता है, खैराती की वो जो ग्रिल बनाता है वो बहुत अच्छी बनाता है। हम बच्चों में ध्यान देते हैं, शुरू में आप देखो जब बच्चा क्रिकेट खेलने जाता है तो बहुत कैच छोड़ता है, वो जब गुल्ली डंडा खेलता है तो वो उसका कनेक्शन नहीं हो पाता गुल्ली और डंडे में, कंचे बहुत अच्छे से नहीं खेल पाता, वो निशाने अच्छे नहीं लगा पाता। लेकिन धीरे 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 अभ्यास करते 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 आप देखते हैं कि वही बच्चा ज्यादा अंदाजा लगा पाता है, दिस इज ग्रॉस एंड फाइन मोटर इंटेलिजेंस, वो कैच पकड़ पाता है, वो कंचे अच्छे से खेल पाता है। तो ये दिस इज जस्ट वन लर्निंग, आई थिंक ओनली स्कूल इज नॉट द फ्रेम, वो खाली स्कूल नहीं है जो हमें इंटेलिजेंस देने वाला है, ऐसे खेलना भी इंटेलिजेंस देने वाला है। हम देखते हैं कबड्डी में, खो खो में लोगों की इंटेलिजेंस इंप्रूव होती है, और अगर आप गूगल सर्च करोगे तो बेस्ट इंटेलेक्चुअल इंप्रूवमेंट के लिए चेस बोलते हैं, प्ले चेस एट एनी एज, किसी भी एज पे आप चेस खेलिए, वो आपको आपके साइनॉप्टिक जो कोरिलेशन है वो इंप्रूव करता है, ब्रेन में साइनाप्सिस इंप्रूव करता है। आप ध्यान दोगे तो एक और इंटेलिजेंस आती है, ये इंटेलिजेंस हम कैसे बढ़ा सकते हैं? जो अभी ग्रॉस एंड फाइन मोटर उपयोग करें, हम प्राणायाम करें, हम आसन करें, हम ध्यान करें, उससे इंप्रूव होती है। बच्चे कर सकते हैं जिस उम्र में कर सकते हैं, आजकल आप देखिए टैलेंट के कितने शो चलते हैं, 4 साल का 3 साल का बच्चा कितना अच्छा डांस करता है, वो साधना ही तो है, वो योग है, बस हम उसको नृत्य के तौर पर देख रहे हैं। तो अभी इसको भी रिफाइन करने की आवश्यकता है, थोड़ी सी कम हुई है भारत के परिपेक्ष में ये बात। एक और बात आती है, वो आती है इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस। इंटेलिजेंस का मतलब यहाँ पर हुआ इंटरपर्सनल, व्यवहारिक इंटेलिजेंस, दूसरों की मनोदशा। कभी कभी आप देखते हैं हम लोगों में से कुछ लोग इतने इंटेलेक्चुअल होते हैं कि वो समझ जाते हैं कि आज इनका मूड सही नहीं है साहब, आज इनसे बात नहीं करनी। इस मामले में अध्यापक, पॉलिटिशियंस, सामाजिक कार्यकर्ता और जो संगठन में कार्य कर रहे हैं उनकी क्षमताएं हमने बहुत अच्छी होती है। ये कैसे आती है? वो आती, मैं आपको बताता हूँ, टीम वर्क। अगर आप रखता है, दिस इंटेलिजेंस इज वेरी एसेंशियल फॉर जीवन जीने के लिए, इंटेलिजेंस बहुत जरूरी है। हो सकता है आपको कॉस थीटा गामा भूल जाए, लेकिन ये इंटेलिजेंस इज आई थिंक मोर इम्पोर्टेंट। तो हमें ये वही लानी है, हमें वही लानी है, ये जहां बच्चा ग्रो कर रहा है।
अब आप ध्यान दो तो ग्रॉस मोटर और इंटरपर्सनल दोनों को एक चीज भारत में बहुत अच्छी तरीके से परिपूर्ण करती है, और वो है भारत में क्लासिकल नृत्य। अब ध्यान दो, भारत के जो नृत्य हैं वो मुद्रा भी देते हैं, मतलब आप अगर भरतनाट्यम, ओडिसी या जो क्लासिकल वो है नृत्य हमारे, उनमें देखेंगे कि वो मुद्रा चेहरे की भावनाएं भी बताते हैं, बनाते हैं, जिससे बच्चे लर्न करते हैं कि ये भावना उस चीज की है, ये भावना उस चीज की है। और ये शायद हो हमारे समाज में हो रहे सोशल डाउनग्रेडेशन का भी एक अच्छा सॉल्यूशन हो सकता है। एटलीस्ट बच्चे को ये पता हो कि ये जो अभी मुद्रा बनाई है किस चीज की मुद्रा है, या मुझे कब भांप लेना है, क्या होना है। आई थिंक दिस इंटेलिजेंस इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एवरीथ। एक और आती है, दैट इज इंट्रापर्सनल, खुद की अपने आप को समझने की क्षमता। बच्चों में थोड़ी कम होती है, पर हम चाहें तो वहां इनकलकेट कर सकते हैं आभ्यंतर, जिसे हम लोग बोलते हैं इंट्रोस्पेक्शन या इंट्रोवर्ट। इसको अगर हम सेटल करते हैं तो कैसे सेटल कर सकते हैं, योग से, सच में ध्यान से। और आज की डेट में आप विदेशों में देखेंगे तो जर्मन में ऐसे स्कूल्स हैं जहां 4 साल के 5 साल के बच्चे को योग, ध्यान, साधना सब कराया जाता है। क्या हम उसे अडॉप्ट कर सकते हैं, क्या हम उस चीजों को वापस ला सकते हैं। भारत में भी बहुत सारे स्कूल्स हैं, बहुत सारे ऐसे संगठन भी हैं जो इसमें कार्य कर रहे हैं, इंक्लूडिंग आरोग्य भारत। स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस की, जो ईश्वर के प्रति हमारी इंटेलिजेंस है वो कितनी है, हम कितना, दिस आई विल डिस्कस इन लेटर। एक नया शब्द था उसमें, एक इंटेलिजेंस थी, एक एनहेंसिंग थी, और एक था आयुर्वेद। अब आयुर्वेद की बात करें तो आयुर्वेद से इन सबको हम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। आयुर्वेद से इंप्रूव करने के लिए हमको, हम सबसे पहले गर्भ संस्कार। अभी जैसे मेरे से पूर्व वक्ता थे योग गुरु जी ने ये बात बताई कि माँ जो सुन रही है बच्चे पे वो इम्पैक्ट आ रहा है, वो चाहे फेसबुक देख रही है, वो व्हाट्सएप देख रही है, तो उस पे वो इम्पैक्ट आ रहा है। आई थिंक गर्भ संस्कार इज वेरी इंपॉर्टेंट टू इनकल्केट इंटेलिजेंस इन टू द बेबीज। आरोग्य भारती, गायत्री परिवार और अन्य संगठन ये कार्य कर रहे हैं, बहुत अच्छे से कर रहे हैं। इसके बाद कल एक और बहुत बड़ी बात हुई जो बहुत बहुत अच्छे से हमारे वक्ताओं को समझाएगी हमारे सभी के गुरुवर प्रोफेसर बीएम सिंह सर ने बहुत अच्छी तरीके से कोरिलेट किया कि बाल संस्कार किस प्रकार से शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, व्यवहारिक इंटेलिजेंस को डेवलप कर सकते हैं। ये संस्कार शायद वो हैं जो किसी भी औषधि से बड़े हैं। हमें औषधि देने की आवश्यकता ही नहीं है यदि हमने संस्कारित कर दिया व्यक्ति को। एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आयुर्वेद से हम कैसे इंटेलिजेंस इंप्रूव कर सकते हैं, वो क्रीड़ा। थोड़ा समय कम है, अदरवाइज मैं आपको बताता कि समय मतलब ये क्रीड़ा की बहुत सारी चीजें, जैसे क्रीड़ा का क्षेत्र, क्रीड़ा की अन्य चीजें बहुत अच्छे तरीके से आयुर्वेद में बताई, कौन सा खिलौना कब देना है, किस प्रकृति के व्यक्ति को क्या क्या क्रीड़ा करानी है। तो दिस इज ऑल अबाउट क्रीड़ा। जब आप देखते हैं इंटेलिजेंस इंप्रूव करने के लिए तो एक बात और आती है, वो आती है प्रॉपर निद्रा। बच्चे को सही समय पर सुलाएं और सही समय पर उठाएं, ब्रह्म मुहूर्त में उठाए तो बहुत अच्छी बात, अदरवाइज एटलीस्ट जब सूर्य उदय हो रहा हो उसके साथ साथ वो उठ जाए तो बहुत अच्छी बात। कुछ औषधियों की बात भी कर लेता हूँ क्योंकि जैसे बहुत सारी औषधियां हैं, मंडूकपर्णी, यष्टि मधु, ब्राह्मी, गुड़ुंची, शंखपुष्पी, वचा आदि आदि आदि। जैसा अभी मेरे से पहले प्रोफेसर मिथिले सर ने बताया, स्वर्ण प्राशन इज ऑल्सो मेधा अग्निबल वर्धनम। तो ये औषधि के तौर पर है, पर क्या इन्हें हम आज के परिपेक्ष में भोजन के तौर पर ले सकते हैं? क्या हम धनिये की चटनी ना देकर मंडूकपर्णी की चटनी दे सकते हैं क्या बच्चे को? या धनिये के साथ अच्छा मंडूकपर्णी डाल दी, थोड़ा सा मुलैठी डाल दी, थोड़ी सी ब्राह्मी डाल दी और उसी को क्रश करके मिक्स करके उसको दे दी। वाई हमें क्यों ये हमेशा बताना है कि हम तुमको बुद्धिवर्धन औषधि से कर रहे हैं, हम भोजन से कर रहे हैं। जैसा भी हम सबके गुरु प्रोफेसर डीएन मिश्रा सर ने बताया कि औषधि भोजन ही सब कुछ है। तो हमको खाली वोकल, वर्बल, लॉजिकल, ये जो स्कूलों में चल रहा है उस तक सीमित नहीं रहना। जैसा जैसा कौमार भित्ते का उद्देश्य है ना कि होलिस्टिक अप्रोच डेवलप करके देनी है, वैसे ही करना है। और बहुत सिंपल है, बहुत लॉजिकल है, इट्स नॉट ए वेरी डिफिकल्ट। जो हम पर्चे पे 1 मिनट लगाते हैं, अगर 1 मिनट और पेशेंट पे लगाने लगे तो शायद ये उद्देश्य भी परिपूर्ण हो सकता है। आरोग्य भारती भी इसी प्रकार से होलिस्टिक अप्रोच से काम कर रही है। वो उसके कई सारे आयाम हैं, उनमें से जैसे किशोरी विकास है, गर्भ संस्कार है, ये सब बेसिकली
इंटेलिजेंस इनकलकेट करने के प्रोसीजर्स हैं। मैं क्योंकि अखिल भारतीय दायित्व है तो मैं देखता हूं कि पूरे भारत में भ्रमण करते हैं तो ध्यान देते हैं कि क्षेत्र, जलवायु और प्रवृत्तियों के हिसाब से अन्न और औषधि उपलब्ध। तो इंटेलिजेंस इंप्रूवमेंट के लिए हमें खाली औषधि और अन्न पे नहीं, व्यवहार पे भी जाना होगा, जो हमने कहा अभी, बाकी सब जो संस्कार हैं उन पे भी जाना होगा। और मैं यहाँ एक और निवेदन करूंगा कि ये जो हम वेबिनार्स कर रहे हैं, इनमें जो हम लोग जुड़ रहे हैं, आगे आने वाले समय में जब हम पोस्ट कोविड एरा में जाएंगे तो मेरा निवेदन है आप सभी से कि आरोग्य भारती से जुड़े और उसका अनुभव करें। हम जो आयुर्वेद में कहते हैं शत प्रतिशत और संस्कारित तौर पर आरोग्य भारती उसको प्रयोग में लाती है और जन सामान्य में पहुंचा रही है। मुझे ऐसा लगता है कि इंटेलिजेंस इंप्रूवमेंट के लिए औषधि नहीं, संस्कार। हाँ, मुझे लगता है गर्भ संस्कार, बाल संस्कार, सहपाठ, साथ पढ़ना, साथ खेलना, निद्रा, स्थानीय भोजन प्रयोग में लाना, ऋतुचर्या, दिनचर्या स्थान के हिसाब से प्रयोग करना और फिर अगर जरूरत पड़े तो औषधि का प्रयोग करना, ऐसा मेरा व्यू है। मुझे लगता है कि ये सभी जितने आज हमारे साथ जुड़े हुए विद्वान जन है वो भी ऐसा सोचते हैं। इसी सब के साथ मैं काशी प्रांत को अपनी ओर से साधुवाद देता हूँ कि उन्होंने मुझे ये पक्ष दिया और मैंने आशा है मैंने इसको पूर्ण निर्वहन किया। सभी को धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद सर, बखूबी आपने अपने टाइटल के हर एक शब्द को इन्हेंस करना, इंटेलिजेंस कैसे बढ़ाएं और आयुर्वेदा तीनों के मिक्सचर को बहुत ही उचित रूप में समेकित किया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगले वक्ता के रूप में मैं आरोग्य भारती काशी प्रांत के द्वारा जो आयोजित ये कार्यक्रम हो रहा है, इस कार्यक्रम में अगले वक्ता के रूप में राजकीय स्नातकोत्तर आयुर्वेद महाविद्यालय वाराणसी से कौमार वृत्त विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर रुचि तिवारी मैडम, आपको आमंत्रित करना चाहता हूँ। आपका विषय है इफेक्ट ऑफ मॉडर्न टेक्नोलॉजी इन चाइल्ड हेल्थ, इस विषय पर आप अपने विचार रखेंगे। इसके पहले मैं मैम को अनम्यूट करूं, मैं बताना चाहता हूं कि कौमार वृत्त पे 2 दिवसीय यह वेबिनार करना इतना आसान नहीं था। डॉक्टर रुचि मैम, डॉक्टर वीरेंद्र सर, डॉक्टर प्रशांत सर, आप सभी की बहुत बहुत प्रेरणा रही जो इतना बड़ा कार्यक्रम हम लोगों ने ऑर्गेनाइज किया, और आशा करते हैं कि जितने भी लोग इस कार्यक्रम के माध्यम से जुड़े हैं आगे भी हम लोग आरोग्य भारती के साथ जुड़कर नित्य नए नए कार्य करते रहेंगे और आरोग्य भारती का जो आयाम है, जो मुख्य उद्देश्य है स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षण, उसको पूरा करते हुए स्वास्थ्य के क्षेत्र में निरंतर प्रयासरत रहेंगे। मैम प्लीज़ अपने आप को अनम्यूट करिएगा। मैम आवाज नहीं आ रही है। मैम यस मैम, अच्छा एक सेकेंड मैम।
आप लाइन पर रहिए। मैम आपने कनेक्ट ही नहीं किया था ना उसको ऑडियो आपने। मैम सुनिए, उसका ऑडियो नहीं कनेक्ट है मैम, आप बोलिए स्पीकर जो ऑन है आपकी आवाज़ आ रही है, आप बोलिए यहीं पे बोलिए जो आपको बोलना है। हेलो मैम फ़ोन पे बोलिए स्पीकर। बहुत ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं यहाँ पर उपस्थित सभी अपने गुरुजनों और आरोग्य भारती के जितने लोग यहाँ पर जुड़े हुए हैं, सभी सदस्य, संगठन मंत्री जी और सभी लोगों को मैं यहाँ पे सादर नमन करती हूँ। और इसके साथ ही मैं अपना टॉपिक यहाँ पे जो मुझे दिया गया है, इफेक्ट ऑफ मॉडर्न टेक्नोलॉजी ऑन चाइल्ड हेल्थ, तो उसके बारे में मैं थोड़े से अपने यहाँ पे विचार, जो मेरे खुद के विचार हैं, मैं वो यहाँ पे प्रस्तुत करूँगी। और जैसे कि अभी डॉक्टर प्रशांत जी ने अभी यहाँ पे बताया कि इंटेलिजेंस, इंटेलेक्ट, इंटेलेक्चुअल, ये सब चीज़ें क्या है, तो इन सब चीज़ों जो पहले थी वो अब क्यों नहीं है, तो उसमें शायद मेरे टॉपिक का भी एक बहुत बड़ा रोल है जो मैं आगे आपको ये एक्सप्लेन करूंगी इस बात को कि आजकल की जो ये मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, जो ये हम लोग जो विकास की ओर आगे बढ़ रहे हैं, तो क्या इसका भी कहीं इन सब चीज़ों पे इफेक्ट पड़ रहा है, तो उसी को थोड़ा सा विचार करते हुए मैंने यहाँ पे आज ये मैं बोलने जा रही कि जो आधुनिक तकनीकी का विकास है या जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, इसका बच्चों के स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ रहा है। तो सबसे पहले अगर हम देखें कि टेक्नोलॉजी है क्या, तो टेक्नोलॉजी का जो ग्रीक लैंग्वेज है उसमें जो उसका शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है साइंस ऑफ क्राफ्ट। तो और अंत भी इसके शाब्दिक अर्थ जैसे कि स्किल, मेथड या आप टेक्निक, ये सब आप तकनीकी शब्द का प्रयोग हम इसके शाब्दिक अर्थ से समझ सकते हैं। और अगर हम इसको संक्षिप्त में अगर परिभाषित करेंगे कि टेक्नोलॉजी, व्हाट इज द टेक्नोलॉजी, तो टेक्नोलॉजी इज द यूज ऑफ साइंटिफिक नॉलेज फॉर द प्रैक्टिकल पर्पज, वेदर इन इंडस्ट्रीज और इन अवर डे टू डे और डेली लाइफ। तो ये तो हो गया कि तकनीकी है क्या या टेक्नोलॉजी है क्या। अब हमें ये देखना है कि आज के समय पे इस तकनीकी का हमारे व्यक्तिगत और कामकाजी जीवन में किस तरह से प्रभाव बढ़ता ही चला जा रहा है। और ये जो शब्द है तकनीकी, ये कोई एक स्टेबल या सतत शब्द नहीं है, स्टेबल नहीं है ये वर्ड, क्योंकि हर फील्ड का व्यक्ति अपने अपने दृष्टिकोण से और अपने अपने रेफरेंस से इस शब्द को अलग अलग तरीके से प्रयोग करता है। और ये बहुत ही ब्रॉड एस्पेक्ट भी है। मॉडर्न टेक्नोलॉजी कहने पे बहुत सारी मैकेनिकल, मेडिकल, बहुत सारी टेक्नोलॉजीज आ जाती हैं, बट यहाँ पर आज मुझे जो बताना है वो इसका रेफरेंस मुझे बच्चों के संदर्भ में देते हुए इसको मुझे आप लोगों को यहाँ पे बताना है। तो जो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से हम ये देखते हैं कि बाल स्वास्थ्य के संदर्भ में इसका क्या रोल है, तो मैंने शायद पुराने पहले से सोचा कि इतिहास उठाकर जब देखा तो तकनीकी विकास तो बहुत पुराना है और ये दिन पर दिन बढ़ता चला जा रहा है। तो जब हम एशियन टेक की बात करते हैं, एशियन टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, तो इसकी स्टार्टिंग तो हमारी स्टोन एज से ही है। स्टोन एज, ब्रॉन्ज एज, आयरन एज, ये सारी जो तकनीकी जो विकास हुए, उसके पश्चात जब मिडिल एज पीरियड आया तो उस समय भी भिन्न भिन्न क्षेत्रों में अलग अलग विकास हुए। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हुआ, इलेक्ट्रिसिटी का डेवलपमेंट हुआ, ट्रांसपोर्टेशन का डेवलपमेंट हुआ, मतलब इस प्रकार की तकनीकी विकास धीरे धीरे बढ़ता ही गया। अब हम बात करते हैं आधुनिक तकनीकी की। तो जब आधुनिक तकनीकी की ओर हम दृष्टि करते हैं तो सबसे ज्यादा जो हमको विकास दिखाई पड़ता है वो हमें दिखाई पड़ता है इलेक्ट्रॉनिक और कंप्यूटर के क्षेत्र।
शायद हम सभी लोग उससे जो है परिचित हैं। अब ये इलेक्ट्रॉनिक और कंप्यूटर, ये यहाँ पर इसको बताने का जो क्रम है या तात्पर्य है कि इतनी इतना ज्यादा इस क्षेत्र में विकास हुआ है कि शायद 10 साल के अंदर जो मोबाइल कोई जानता नहीं था या बहुत कम लोगों के पास होता था, आज बच्चे बच्चे के पास इस मोबाइल इसका प्रयोग करते हैं, बच्चे बच्चे इसका प्रयोग करते हैं। तो इतना ज्यादा ये हमारे जीवन में कैसे प्रवेश कर गया है, अब इससे हम कैसे बचें और अपने बच्चों को कैसे बचाएं, बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और शायद ये आजकल की वर्तमान परिवेश की बहुत ही ज्वलंत समस्या भी है। तो अब हमें देखते हैं कि इसके विकास का या इसके यूज का हमारे बाल मन पर या बच्चों पर इसका क्या सकारात्मक प्रभाव है या क्या दुष्प्रभाव है। तो उस पर अगर विचार करते हुए हम देखें तो ये हमें दिखाई पड़ता है कि हम इसके केवल नकारात्मक प्रभाव को ही ना देखें, हम इसके सकारात्मक प्रभाव को भी देखें। तो जब हम इसके सकारात्मक प्रभाव को देखते हैं तो हमें बहुत सारी चीजें दिखाई पड़ती हैं जो इसके पॉजिटिव एस्पेक्ट की तरफ ले जाती है कि जैसे कि बच्चे जो इतने सारे गैजेट्स और सोशल नेटवर्किंग आदि का प्रयोग करते हैं तो ये बच्चों को सिखाता भी है, बहुत कुछ सिखाता है और एक एडल्ट की तुलना में, एक वयस्क की तुलना में या ओल्ड एज की तुलना में वो बहुत जल्दी ग्रैस्प भी करते हैं। तो किसी भी चीज को सीखने या समझने की क्षमता आप आजकल बच्चों पर केवल माता पिता और शिक्षक पर ही निर्भर नहीं रह गए, वो ऑडियो विजुअल लर्निंग का इफेक्ट बहुत, जैसे कि अभी डॉक्टर प्रशांत ने भी बताया कि विजुअल लर्निंग ये भी उसकी इंटेलिजेंस को और उसके इंटेलेक्ट को बढ़ाता है। तो ये एक बहुत बड़ा माध्यम भी है हमारे यहाँ आज के समय पे, ये बहुत बड़ा मीडियम है बच्चों को सिखाने का और समझाने का। दूसरी चीज, इसके माध्यम से बच्चे अपनी शिक्षा सामग्री या जो भी हमारी जो भी उसकी जो एजुकेशनल चीजें होती है वो एक दूसरे को शेयर कर पाते हैं, अपने विचारों को बच्चे एक दूसरे से शेयर कर पाते हैं जो हमारे समय में शायद ये चीजें नहीं थी। तीसरी चीज है कि जैसे सोशल मीडिया केवल एक बात करने का ही माध्यम नहीं है बल्कि बच्चों में क्रिएटिविटी भी जगाता है। जिस क्रिएटिविटी की हम बात कर रहे हैं तो इसको हम पीछे नहीं रख सकते, इसको हम छोड़ नहीं सकते। तो इस टीम वर्क कैसे करें, बच्चे आजकल ग्रुप बनाते हैं, उस ग्रुप के माध्यम से अपनी बात को शेयर करते हैं या उससे कोई एक्टिविटी क्रिएट करते हैं, तो ये भी एक माध्यम है, ये मीडिया भी एक माध्यम है उसमें और उसका भी बहुत बड़ा रोल है। और बच्चों की जितनी भी या किशोरों की जो भी क्रिएटिविटी है वो इससे बहुत ही अच्छी तरह से निखर के भी आती है आज के समय से। तो किशोरों को और युवाओं को खासकर आत्मनिर्भर बनाने में भी इसका बहुत बड़ा योगदान है, ये भी इसका सकारात्मक पक्ष है। ये भी देखा जा रहा है कि सोशल मीडिया लोगों को अधिक सशक्त, विचारशील और संबंध उन्मुख भी बना रहा है। वे अपने दोस्तों के द्वारा जो पोस्ट की जाती है चीजें उसपे वो अपने स्वतंत्र विचार देते हैं, किसी को लाइक करते हैं, किसी को डिसलाइक करते हैं या किसी पे कमेंट पास करते हैं। शायद हम लोगों के समय पे हम लोग इस चीज से बहुत अछूते थे, शायद बहुत ही संकुचित थे, हम लोग अपने विचारों को इतने आसानी से प्रस्तुत नहीं कर पाते थे। तो ये भी इसका बहुत बड़ा सकारात्मक पहलू है। उसके बाद बात करते हैं कि स्वतंत्र नॉलेज या सामान्य ज्ञान की, आज के बच्चे का जो सामान्य ज्ञान है शायद पहले के बच्चों के सामान्य ज्ञान आपकी उसकी अपेक्षा में बहुत अधिक है। तो ये उसके जो एक सोचने समझने की शक्ति है उसको भी बढ़ाता है। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो इंट्रोवर्ट होते हैं, अपनी बात किसी के सामने नहीं रख पाते हैं, तो ये उनको एक प्लेटफॉर्म भी प्रोवाइड करता है। उस प्लेटफॉर्म के माध्यम से वो अपनी बातों को व्यक्त कर पाते हैं और शायद बाद में उसकी पर्सनालिटी में भी जो है ये चेंज आता है। तो एक तरह से ये उसके डेवलपमेंट का भी एक उसमें इसका डेवलपमेंट में भी बच्चे के बहुत बड़ा इसका योगदान है। इस तरह से हम इसके सकारात्मक पहलुओं को देखते हुए जब हम इसके लेकिन नकारात्मक पहलुओं की तरफ जाते हैं कि ऐसे नेगेटिव इफेक्ट क्या है, क्योंकि ज्यादातर लोग इसके नेगेटिविटी के बारे में ही बात करते हैं कि इसका बहुत बुरा प्रभाव है बच्चों के ऊपर, बहुत बुरा प्रभाव पड़ रहा है। तो हाँ, नकारात्मक प्रभाव भी है। तो मैंने बहुत सारे रिसर्च पेपर वगैरह पढ़े, कुछ मीडिया रिपोर्ट पढ़ी, उसके आधार पर मैंने ये देखा कि कुछ मीडिया रिपोर्ट थी जिसमें ये था कि वर्ष 2011 में 1% से भी कम, वर्ष 2013 में 7% से भी कम और वर्ष 2017 में ये संख्या बढ़कर 42% हो गई, जिससे ये पाया गया कि छोटे बच्चे टैबलेट, मोबाइल और इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का बहुत ज्यादा प्रयोग कर रहे हैं। दूसरी एक रिपोर्ट थी कि इसपे बच्चे कितना टाइम स्पेंड कर रहे हैं। 2011 में पाया कि 5 मिनट हर बच्चा जो है इस पर टाइम स्पेंड करता है,
2013 में ये बढ़ के 15 मिनट हुआ और वर्ष 2017 में 48 मिनट पर डे के हिसाब से ये उस रिपोर्ट में था कि बच्चे करीब इतना एक घंटा अप्रॉक्सिमेट एक घंटा दो घंटा आजकल के बच्चे अपना समय इस सोशल मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के साथ अपना समय व्यतीत करते हैं। इसी संदर्भ में मैंने एक साइकेट्रिक जर्नल और बहुत सारे जर्नल्स भी मैंने थोड़े पढ़े इसके बारे में एक बोलने से पहले, तो उन्होंने कुछ साइकेट्रिक जर्नल में ये बताया कि इससे बहुत सारी बिहेवियरल प्रॉब्लम आज के समय में बच्चों के सामने आ रही है। तो कुछ स्टडीज थी, जैसे कि कानपुर में कोई एक स्कूल गोइंग चिल्ड्रन की एक स्टडी थी 500 बच्चों की, उसमें यह पाया गया कि 6 से 18 साल तक के बच्चों में करीब 22.7% बच्चे ऐसे थे जो बिहेवियरल प्रॉब्लम से ग्रसित थे। बिहेवियरल प्रॉब्लम, कॉग्निटिव प्रॉब्लम, इमोशनल प्रॉब्लम, ये सारी जो है एक तरह से अगर हम देखें तो जो जितने भी मानसिक अस्वास्थ्य की तरह मानसिक स्वास्थ्य बच्चों का ठीक नहीं है, अगर इन ग्रोथ में हम देखते हैं वृहद रूप में अगर देखते हैं, तो इसका मतलब है कि इनका कहीं ना कहीं हमारे बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य पे प्रभाव पड़ रहा है। जब हम आयुर्वेद की बात करते हैं तो आयुर्वेद हमारा केवल शारीरिक स्वास्थ्य के निर्भर नहीं है, वो कहता है कि मानसिक स्वास्थ्य भी होना चाहिए और शारीरिक स्वास्थ्य भी होना चाहिए। जब वो स्वास्थ्य की बात करता है तो वो प्रसन्न आत्म इंद्रिय मन वो तीनों की बात करता है, ना कि केवल आपके शरीर की बात करता है। तो बच्चे का मन भी खुश होना चाहिए, उसकी इंद्रियां भी सही होनी चाहिए और हेल्दी। तो इन सबको देखते हुए और भी बहुत सारी स्टडीज थी, जैसे 2005 में एक स्टडी थी बैंगलोर की, उसमें भी पाया गया कि 12.5% बच्चे जो 16 वर्ष तक की अवस्था के थे वो भी बहुत सारी बिहेवियर प्रॉब्लम से ग्रसित थे। चंडीगढ़ की एक स्टडी थी, वहां पे भी 4 से 11 साल तक के एज ग्रुप के बच्चों की स्कूल गोइंग चिल्ड्रन में स्टडी की गई, वहां पे भी यही चीज मिली। कि सारी स्टडीज ये बताती है कि मानसिक अस्वस्थता के शिकार है आजकल के हमारे बच्चे, शायद हम लोग इस चीज पर ध्यान नहीं दे रहे, जो इतनी ये सब समस्याएं बढ़ रही है, एंजाइटी, डिप्रेशन, हाइपर एक्टिविटी, ऑटिज्म, चिड़चिड़ापन, ये सब क्यों है, क्यों है? इसके अदर पहलू भी है लेकिन उसमें बहुत बड़ा रोल जो है वो आजकल के इस इलेक्ट्रॉनिक गैजेट एंड मीडिया का है। इन सारी स्टडीज के बाद जब उन्होंने कंक्लूड किया तो उन्होंने वहां पे ये स्पष्ट किया कि जितने भी स्कूल गोइंग चिल्ड्रन हैं उनकी जो है पीरियोडिक स्क्रीनिंग होना बहुत जरूरी है, जिसमें कि फ्यूचर में होने वाली उनकी साइकोपैथोलॉजिकल प्रॉब्लम को हम लोग बचा सके। वही जैसे भी मिश्रा सर ने बताया कि जैसे हमारे काश्यप में लिखा है अनेक की संबंधित इतने चिकित्सन थी, हम उसकी चिकित्सा करते हैं जिनको बड़ा कर रहे होते हैं, तो हम बड़ा कैसे कर रहे हैं? तो शायद बाल रोग के व्यक्ति का तो बहुत ही बड़ा योगदान है कि वो बच्चों के विकास पर, बच्चों के आहार विहार पर अपना क्या उसका योगदान है, वो कैसे उनको ठीक कर सकता है, उसको कैसे प्रिवेंटिव एस्पेक्ट में उनको समझा सकता है, ये शायद एक पीडियाट्रिशियन के अलावा और कोई नहीं समझ सकता, या तो पीडियाट्रिशियन या शिक्षक। तो हम लोग जान ही रहे हैं कि आजकल की शिक्षा प्रणाली तो बहुत ही नहीं कह सकते हैं कि वो किस प्रकार की शिक्षा दे रहे हैं हमारे बच्चों को, केवल वो शिक्षा के रूप में बच्चे केवल डिग्री प्राप्त ही कर रहे हैं और इसके अलावा और उनको कुछ नहीं मिल पाए। तो ये सब बातों के साथ ही तो इनका जो दुष्प्रभाव जो स्वास्थ्य के ऊपर है ये सारा एक दूसरे से रिलेटेड है। जैसा कि हमारी मैडम, मेरी मैडम कल्पना मैडम ने कल एक्सप्लेन किया कि आहार, निद्रा और व्यायाम, अभी भी सब लोगों ने इसकी बात करी, तो एक जो मीडिया का जो दुष्प्रभाव है बच्चों की फिजिकल एक्टिविटी ना होना, एक ही जगह पर बैठ के बच्चे जो है लगातार मोबाइल पे, टैबलेट पे, यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, गेम खेल रहे हैं, इससे क्या हैम्पर हो रहा है? फिजिकल एक्टिविटी नहीं हो रही, बैठने की व्यायाम नहीं हो रहा। जो ये ट्रायड है आहार, निद्रा और व्यायाम का, तो ये व्यायाम कहीं ना कहीं इसका इससे बाधित हो रहा है। इससे क्या होगा? इससे जो होने वाली बीमारियां हैं वो बहुत कॉमन होती चली जा रही, जैसे ओबिसिटी वगैरह है, एनीमिया, स्किन इन्फेक्शन, और इसका एक बहुत बड़ा फैक्टर है जब बच्चे एक्टिविटी नहीं रहती, जो फिजिकल एक्टिविटी नहीं करेंगे वो बाहर नहीं निकलते हैं, उनको सूर्य का प्रकाश नहीं मिलता है, विटामिन डी डेफिशिएंसी हो जाती है, इस तरह की मल्टी विटामिन डेफिशिएंसी हो जाती है, उसकी वजह से उनकी इम्यूनिटी भी कम डेवलप होती है। तो ये ओवरऑल साइकिल है, इसको हम बहुत बृहद रूप में अगर सोचते हैं तो ये बहुत बड़ा साइकिल है और ये किसी एक चीज से ठीक नहीं किया जा सकता है। इसके लिए शिक्षा और पर्याप्त शिक्षा की बहुत जरूरी, और हर के हर मेंबर को शिक्षित होना चाहिए कि
कि बच्चे को पालन पोषण बच्चे का हमको कैसे करना है। ये सारी जो अस्वस्थता, ये मानसिक और शारीरिक, ये सब जब हम देखते हैं तो इससे आहार मित्रा और व्यायाम की मैंने बात की है, तो उसमें मैं बात करती हूँ एक मित्रा की। आप इन सारी प्रॉब्लम से क्या है, मित्रा बहुत बड़ा फैक्टर है ये। आप बच्चे, आप सोते समय जो लोग बच्चे बच्चे या बड़े, आप देखने को तो ये मिलता है कि बड़े भी मोबाइल लेकर ही सोते हैं, जब तक वो सोशल नेटवर्किंग पे नहीं जुड़ते, फेसबुक नहीं देख लेते, तब तक उनको नींद नहीं आती है। सोते समय जब एक बार वो व्हाट्सएप नहीं खोल लेते हैं तो शायद वो नहीं सो पाते हैं। तो ये बच्चों पर ही आरोप लगाने से पहले हमको अपने में भी देखना चाहिए। मैं बड़ों पे आरोप नहीं लगा रही हूँ, बट मैं एक इसका छोटा सा ये बता रही हूँ कि निद्रा का कैसे इफेक्ट पड़ता है। जो ये बच्चे जब रात में देखते हैं ये मोबाइल से जो निकलने वाली जो डिम लाइट है, वो हमारे शरीर में एक हार्मोन होता है मेलाटोनिन हार्मोन, जो हमारी जो सर्केडियन रिदम है, जो जागने और सोने की जो साइकिल को नियंत्रित करता है, ये मेलाटोनिन हार्मोन ही इसको प्रभावित करता है, ये इसको सप्रेस करता है। उसकी वजह से बच्चों में नींद नहीं आती है। नींद नहीं आने की वजह से सवेरे जब बच्चे उठते हैं तो उनका जो है उनके शरीर में भारीपन होना, हेडेक होना, चिड़चिड़ापन होना, किसी काम पे मन न लग, ढेर सारी समस्याओं का चक्र चालू हो जाता है। रूट कॉज क्या है वो हमें समझना पड़ेगा और हमें उसको नियंत्रित करना पड़ेगा। तो हमारी जो मैं एक और अपनी जो आयुर्वेद की जो जीवन शैली है, आयुर्वेद का जो जीवन ज्ञान है, उसमें इतनी सारी चीजें बताई हुई है। जैसे कि आप अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए जो क्रम बताए गए हैं, जो हमारे आहार विहार ऋतचर्या दिनचर्या, ये सब जितना भी एक्सप्लेनेशन है, इसको इम्प्लीमेंट करना है, वो हमें अपने बच्चे में डालना है। और उसके लिए हम बड़ों को भी, अपने को भी पहले संयमित करना है, नियंत्रित करना है, तब अपने बच्चों में हम ये चीजें भी आप डाल पाएंगे। इससे हमारी जो बायोलॉजिकल क्लॉक है, जो सर्केडियन रिदम है, ये भी मैनेज होगा, ये साइंस ही कहता है। तो ये इतनी भी चीजें आयुर्वेद की जो ऋतुचर्या दिनचर्या आहार विहार की है, ये साइंस से अलग नहीं है, ये सारी साइंटिफिक है। अच्छा, तो इन सारी चीजों को हमको समझना है और इसी पर हमको ध्यान देना है। मैं एक चीज यहाँ कहना चाहूंगी ये बात की अब हमको समस्या तो बहुत बड़ी है, घर घर में मोबाइल इंटरनेट और ये सब चीजें समाहित है, हम लोग भी इससे दूर नहीं हो सकते। तो हम लोगों को इसका नियंत्रण कैसे करना है, ये चीज जानने की। हम बच्चे को मना नहीं कर सकते कि बेटा तुम मोबाइल मत यूज करो, तुम आजकल ऑनलाइन क्लासेस हो रही, हम बच्चे को मना नहीं करवाएंगे कि तुम बेटा क्लासेस मत करो, ऑनलाइन क्लासेस की जगह बच्चा चैटिंग ज्यादा कर रहा है। हमको इसी चीज को बच्चे को समझाना है, मतलब कि हमको इसको संयमित करते हुए, नियंत्रित करते हुए इसके साथ जीवन जीना है। इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, ये मैंने अपनी सोच से एक गाइडलाइन ऐसी बनाई कि छोटे बच्चे जो 5 से 12 साल तक की एज ग्रुप के बच्चे हैं उनको क्या रूल्स फॉलो करने चाहिए, और जो 12 से 16 साल तक की एज ग्रुप के बच्चे उनको क्या फॉलो करना चाहिए। तो 5 से 12 साल तक के बच्चों के लिए हमको कुछ नियम जो है सभी लोगों को समझना चाहिए और इनको फॉलो करना चाहिए कि घर के कुछ स्थानों में, खासकर जैसे डाइनिंग एरिया है या बेडरूम है, वहां पे हम एक इलेक्ट्रॉनिक गैजेट का प्रयोग ना करें, मोबाइल लैपटॉप टैबलेट इस सब का यूज बिल्कुल ना करें। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत सारा है इससे बताने के लिए बट मेरे पास भी समय अभाव होने के कारण, जो आजकल हम एडवर्टाइजमेंट देखते हैं इसका हमारे बच्चों के मन पे बहुत दुष्प्रभाव पड़ता है, ये हमें बहुत जानने की जरूरत है। वो वहां पर तो मार्केटिंग हो रही होती है लेकिन इससे हमारे बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य पे कितना प्रभाव पड़ता है। जब बच्चा वहां पे चॉकलेट का ऐड देखता है, जब बच्चा वहां कुरकुरे का ऐड देखता है, जब बच्चा वहां चिप्स का ऐड देखता है, वो वापस जिद करता है। आप उससे कैसे कहेंगे कि बेटा आप मत खाओ, जब उसके साथ के कई बच्चे जब इस चीज को ले रहे होंगे, आप अपने बच्चे को नियंत्रित कैसे करेंगे। इसमें एक बाल रोग का डॉक्टर का पीडियाट्रिशियन का बहुत बड़ा रोल है। क्या है कि हमें अपने बच्चों को ये बात समझानी पड़ेगी, छोटे पल से ही हमको ये बात उसके मन पे भरनी पड़ेगी कि बेटा आपके स्वास्थ्य के लिए क्या ठीक है और क्या नहीं ठीक है। इस बात को प्रतिदिन अपने बच्चे को बताना चाहिए और समझाना चाहिए, ये हम ही लोगों को करना है और खासकर माताओं को करना है। इसलिए
माताओं को इसके बारे में जानने की बहुत आवश्यकता है। तीसरा पॉइंट है कि समय सुनिश्चित करना बहुत जरूरी है कि प्रत्येक बेटा आपको एक घंटा या दो घंटा आपको मोबाइल देखना है, इससे ज्यादा नहीं देखना है। चौथा पॉइंट है आपको उसकी निगरानी भी रखनी पड़ेगी कि आपका बच्चा किस तरह की गेम देख रहा है, किस तरह की एक्टिविटी देख रहा है। मैम प्लीज कंक्लूड करिएगा, मैम टाइम हो गया। अच्छा ठीक है। इन सारी चीजों को बताते हुए अगर हम एडोलेसेंट की एज ग्रुप में देखें तो बस मैं इतना ही कहना चाहूंगी कि जो बच्चे आजकल फेसबुक ट्विटर इन सब से जुड़ते हैं, हमें उनकी गतिविधियों पर पेरेंट्स को नजर रखनी चाहिए और नजर रखते हुए हमें उनसे एक फ्रेंडशिप जैसा बिहेव करते हुए लेकिन उससे निगाह रखनी चाहिए कि आखिर वो क्या कर रहे हैं, उनकी गतिविधि कैसी है। तो हम इस मीडिया को, हम इन मोबाइल को या इन चीजों को हम यूज कैसे करें, हमको इसका उपाय करना है, ना कि हम इस चीजों से कैसे बच्चों को मना करें इस चीज को छोड़ कर। मैं इन्हीं सब बातों को कहते हुए जी भाई सर, हेलो अवनीत जी, लगता है अवनीत जी लाइन पे नहीं है। अभी आपके सामने डॉक्टर रुचि तिवारी अपने विचार रख रही थी और बहुत ही सारगर्भित और बहुत ही उपयोगी उन्होंने तथ्यों को रखा। आगे का जो विषय है वो मुझे ही प्रस्तुत करना है और बहुत बहुत धन्यवाद मैडम आपके उद्बोधन के लिए। जैसा कि आपका टॉपिक था मैम और आपके टॉपिक के अनुरूप मोबाइल ने ही आपकी मदद की और मोबाइल के माध्यम से, टेक्नोलॉजी के माध्यम से आपने अपना उद्बोधन प्रबोधन दिया। मैं कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए आरोग्य भारती के राष्ट्रीय संगठन मंत्री माननीय डॉक्टर अशोक वाशरने जी भाई साहब को आमंत्रित करना चाहता हूँ कि भाई साहब आएँ और दो दिवसीय इस आरोग्य भारती द्वारा आयोजित बाल रोग पीडियाट्रिक हेल्थ केयर थ्रू आयुर्वेदा विषय पे अपने विचार रखें। माननीय भाई साहब, इस वेबिनार में उपस्थित डॉक्टर इंद्रनील बसु जी, डॉक्टर देवकीनंदन मिश्रा जी, डॉक्टर प्रशांत जी, डॉक्टर रुचि जी, डॉक्टर विमलेश जी, मिथिलेश जी, डॉक्टर गणेश जी, अन्य बाकी बंधु भगनीगण, डॉक्टर पवित्र मोहन जी भी दिखाई दे रहे हैं मुझे उड़ीसा से, भुवनेश्वर से, सभी को नमस्कार। वैसे मैं केवल सुनने के लिए ज्वाइन किया था मैंने, लेकिन मुझे बीच में इसमें जोड़ दिया कंक्लूड करने के लिए। तो मैं कल भी मैंने सुना था और आज भी सुन रहा हूँ। एक तो जो वास्तविक मेरी अपेक्षा थी प्रारंभ में ही कि सारे टॉपिक बहुत प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से रखे गए थे, चाहे वो किशोरी विकास हो, आहार विहार हो, स्वर्ण प्राशन हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, या ये इसका इंटेलिजेंस का ये विकास हो, ऐसे अलग अलग प्रकार से विषय जो थे बहुत अच्छे रखे। ये मुझे लगा कि अभी जितने सारे विषय है ये बहुत व्यवहारिक है और इनके बारे में और अधिक चर्चा हो सकती है। और सबसे अच्छी चीज लगी कि अधिकांश वक्ताओं ने व्यवहारिक विषय रखे। जो एक चीज मुझे ध्यान में आई कि बच्चों का व्यवहार, ये परिवार से बच्चों का व्यवहार बदलता है। अलग अलग लोगों ने बड़े ब्रॉड स्पेक्ट्रम में सारे विषय रखे हैं, तो ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम होने के कारण से मैं कह सकता हूं कि हम एक तरह से श्रोताओं का विजन खुलता है कि हम कितनी दिशाओं में एक साथ सोच सकते हैं।
कल जो डॉक्टर कल्पना जी ने पटेल जी ने विषय रखा था, मुझे बहुत अच्छा लगा किशोरी विकास के लिए कि अधिकांश वो स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षणम इस सिद्धांत के आधार पर ही काउंसलिंग करती है, बाद में दवा के लिए बोलती है। तो वास्तव में यही आरोग्य भारती का हेतु भी है और आज की आवश्यकता भी है कि बिना सीधे मेडिकेशन के पहले हम काउंसलिंग करें। थोड़ा अधिक समय अवश्य लगेगा लेकिन यह अवश्य और लाभकारी भी रहेगा और व्यवहारिक रहेगा। स्वर्ण प्राशन वाला जो विषय था मुझे लगता है थोड़ा और आता तो अच्छा रहता, या तो समय की कमी थी या बाकी दूसरे विषयों में समय निकल गया, तो उसके लिए कम समय मिला मुझे ऐसा ध्यान में आता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में रुचि जी ने बताया, वो ठीक बताया कि इसके कहीं ना कहीं लिमिट करनी चाहिए, और मैंने देखा है कि यह लिमिट करना है तो परिवार के अन्य सदस्यों पर निर्भर करता है, थोड़ा उन्होंने बोला भी था। मुझे ध्यान में आता है कि एक बार मैं यात्रा में देख रहा था कि छोटे बच्चे मोबाइल ले रहे थे, लेकिन उन्होंने घर में एक नियम बनाया था कि 15 मिनट ही उपयोग करना है, तो बच्चे 15 मिनट उपयोग करते थे दूसरे को दे देते थे, तो स्वयं भी उन्होंने पालन किया और बच्चों को भी पालन कराया। तो इंटेलिजेंस का उपयोग भी किया लेकिन उसको लिमिट किया, तो ये मुझे ठीक लगा कि हमको कहीं ना कहीं लिमिट करना चाहिए उसे, ये हमारे देखने के लिए है। और इसीलिए बच्चों का व्यवहार परिवार के वायुमंडल पर निर्भर करता है, जो परिवार के वायुमंडल से सहज रीति से जो संस्कार मिलते हैं और उनके कारण से जो स्वास्थ्य का विकास होता है, तो स्वास्थ्य का विकास केवल शारीरिक ही नहीं होता तो सर्वदूर होता है, होलिस्टिक डेवलपमेंट होता है। और इसलिए यह जो कौमार वृत्ति का विषय है वास्तव में यह परिवार से जुड़ा हुआ और व्यवहारिक ज्यादा है, और इसलिए मुझे लगता है कि इसमें जितने भी वक्ताओं ने बोला है बहुत ही अच्छा बोला है, व्यवहारिक बोला है, कहीं ना कहीं नोट्स सबके बीच में शेयर होंगे तो एक अच्छा नवनीत सबको मिल सकेगा। मुझे लगता है इतने मुझे समय कहना चाहिए। भारत माता की जय। बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय भाई साहब, आपके आशीर्वचन हम लोग को प्राप्त हुए, ये सब आपकी प्रेरणा से ही संभव हो पा रहा है, जो हम लोग नित्य वेबिनार के माध्यम से लोगों को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक कर रहे हैं। मैं इसी क्रम में आरोग्य भारती विंध्याचल विभाग के प्रमुख डॉक्टर जीपी अवस्थी जी को आमंत्रित करना चाहता हूँ कि दो शब्द अपने विचार के व्यक्त करें। तत्पश्चात आरोग्य भारती काशी प्रांत के अध्यक्ष डॉक्टर इंद्रनील बसु जी धन्यवाद ज्ञापित करेंगे। मैं सबसे पहले डॉक्टर जीपी अवस्थी जी को आमंत्रित करता हूँ। डॉक्टर जी धन्यवाद हमारे बीच में आरोग्य भारती के राष्ट्रीय संगठन मंत्री माननीय अशोक जी हैं। कल से ये दो दिन का आरोग्य भारती काशी प्रांत द्वारा पेडियाट्रिक हेल्थ केयर थ्रू आयुर्वेदा विषय दो दिवसीय जो वेब कॉन्फ्रेंस हो रहा है, हमारे राष्ट्रीय संगठन मंत्री जी ने कल इच्छा जाहिर की थी कि सभी के विचार को सुनने के बाद एक अंतिम निष्कर्ष निकलना चाहिए, तो एक लघु प्रयास है सभी को सुनने के पश्चात। डॉक्टर बीएम सिंह, डॉक्टर कल्पना पटेल जी अभी भी लाइन पे हैं, बड़ा अच्छा लगा था कल उनका उद्बोधन, डॉक्टर वीरेंद्र कुमार जी, डॉक्टर डीएन शर्मा, और बाद में धन्यवाद ज्ञापन किए थे सुनील कुमार मिश्रा जी जो आरोग्य भारती काशी प्रांत के सचिव हैं। आज आशीष गराई, श्री भामनी कांत मिश्रा जी आज योग पर बोले, डॉक्टर वीएन मिश्रा जी, प्रोफेसर मिथिलेश कुमार, डॉक्टर प्रशांत गुप्ता जी, डॉक्टर रुचि तिवारी इत्यादि ने जो सारी बातें कही उससे एक बात निश्चय जो है छन करके निकला कि एक व्यक्ति के जीवन का रूप स्वरूप गति प्रगति दुर्गति क्षत गति का निर्धारण गर्भावस्था एवं बाल्यकाल में अधिकांश तय होता है। और जैसा कि कल भी मैंने कहा था
कि हमारे मस्तिष्क का 90% विकास 6 से 7 वर्ष की उम्र में हो जाता है, जहां विचारों के, संस्कारों के, मूल्यों का बीजारोपण होता है, वहीं आगे वही वो पल्लवित, पुष्पित एवं फलित होते हैं। एक व्यक्ति का जब सृजन होता है, उस पर तात्कालिक ग्रहों का, घर के वास्तु का, माता पिता के विचार का, आहार विहार का बहुत असर पड़ता है। यहाँ कई बार अभी स्वर्ण प्राशन में कुछ मुख्य नक्षत्र की बात आई, और जब संस्कार की बात आती है तो मुहूर्त आते हैं। जब मुहूर्त आता है तो ज्योतिष आता है, तो ज्योतिष को लेकर के तमाम लोगों में हो सकता है कि आशंका उत्पन्न हो कि विज्ञान के इस प्लेटफॉर्म पे ये ज्योतिष को क्यों इतना महत्व दिया जा रहा है। तो जानकारी के लिए आपको बता दें कि ग्रहों का और ज्योतिष का जीवन के ऊपर जो प्रभाव पड़ता है, उसके सद्प्रभाव को ग्रहण करने के लिए आयुर्वेद ने इसको स्वीकार किया। और एक जानकारी के लिए बता दें कि ज्योतिष के विषयों को लेकर एक शोध हुआ कि अगर लग्न में बृहस्पति बैठा है तो ऐसे लोगों का IQ इंटेलिजेंसी क्वोटिएंट जो है वह सामान्य से ज्यादा होता है, और औसत 135 देखा। तो लग्न में गुरु बैठा हो या लग्न को गुरु देख रहा हो, तो गुरु 3 जगह देखता है, पंचम, सप्तम और नवम दृष्टि से। कहने का आशय है कि ग्रहों का प्रभाव हमारे पूरे जीवन को प्रभावित करता है। तो हमारे जीवन को जो जो कारक प्रभावित करते हैं, माता पिता के विचार, उनके आहार व्यवहार, हमारे घर के वास्तु की स्थिति, घर के रंग, घर का वातावरण, ये सब हमारे बच्चों के ऊपर, जो बहुत तेज गति से सीख रहा है बच्चा, उसके ऊपर इसका असर पड़ता है। और एक बालक जिसका 90% उसके मस्तिष्क में एक बीज का रोपण हो जाता है और वहीं से उसका व्यक्तित्व बनता है। कल बात आई थी कि महाराणा प्रताप की बात आई थी, उनकी माँ वीरांगना थी, स्वाभाविक है एक स्वस्थ माँ, एक वीरांगना ही, एक सबल सुपुष्ट और योद्धा सूरवीर युद्ध को जन्म दे सकती है। इसलिए एक अच्छे बालक के लिए माता पिता का ठीक होना भी बहुत जरूरी है। और अभी एक बात और आई कि बच्चों के लिए माँ 100 अध्यापक के बराबर होती है। वहीं एक बात और आपको बता दें कि जहां माँ 100 अध्यापक के बराबर होती है, वहीं माँ उस बच्चे की पहली छात्रा है। एक बच्चा विद्यालय से आता है, अपना जूता निकाल कर फेंकता है, बैग दूसरी तरफ फेंकता है, और माँ से कहता है कि हम विद्यालय में ऐसा नहीं करते, वहां लाइन से जूता रखते हैं और भोजन के समय मंत्र पढ़ते हैं। माँ तुम कभी विद्यालय गई हो? तो माँ कहती हम नहीं गए हैं। और क्या क्या होता है? तो वो सब बताता है और माँ सुनती है। अर्थात सुनना क्या है, उसके अस्तित्व को स्वीकार करती। एक व्यक्ति के अंदर अभिव्यक्ति की सामर्थ्य उत्पन्न हो, वह अपने को व्यक्त करे और उसको स्वीकार करे, यह भी काम माँ करती है। तो निश्चित रूप से ये सारी बातें समझ में आई। और हमारे योगाचार्य ने बहुत अच्छा कहा, उन्होंने कहा कि हमारे मस्तिष्क के जो 2 भाग हैं, एक में तर्क, एक में रचनात्मक, एक में विज्ञान है, तो दूसरे में भाव है, भक्ति है, कला है, दोनों को सम्यक रूप से विकसित करने के लिए उन्होंने नाड़ी शोधन, ताड़ासन करके एक विषय से दूसरे विषय में जाने के लिए, और सूर्य नमस्कार करके दोनों मस्तिष्क को प्रभावित करने के लिए बहुत ही गहराई से जो बात बताई, वो निश्चित रूप से बच्चों के अंदर वो सारी बातें कि हम मन बुद्धि चेतना से लेकर आत्मा तक के सारे आयाम पर अपने को हम कैसे विकसित करें। और सबसे बड़ी बात यह है कि कल प्रोफेसर कल्पना पटेल ने बहुत ही अच्छी बात, किशोरियों में होने वाली सेकेंडरी ग्रोथ, रजकाल संबंधित समस्याएं, संवेदनाओं में होने वाले परिवर्तन, और उस समय स्वास्थ्य प्रबोधन की आवश्यकता तथा उन पर एक पैनी दृष्टि
माँ पिता का अनुशासन, हल्का सुपाच्य पौष्टिक आहार पर जो प्रकाश डाला, निश्चित रूप से उससे हम अपने किशोर किशोरियों को एक सही दिशा दे सकते हैं। अंत में ये समझ में आया कि माता पिता का आचार विचार आचरण, घर का शाब्दिक वातावरण, जात कर्म, स्वर्ण प्राशन, फल प्राशन, अन्न प्राशन, सूर्य सापेक्ष जीवन चर्या, सुपाच्य हल्का पौष्टिक आहार, यथोचित शारीरिक सक्रियता, मेधा प्रज्ञा वर्धक कुछ औषधियों को खाने का अंग बनाने बनाकर, किशोरियों को स्वास्थ्य का प्रबोधन देकर, जागरूकता पैदा कर हम उन बच्चों का सर्वांगीण विकास कर सकते हैं। और निश्चित रूप से यह वेबिनार यह फेसबुक पर रहेगा, यूट्यूब पर रहेगा, बाद में भी लोग सुनेंगे, वह बहुत ही लोकोपयोगी, बहुत ही उपयोगी और बड़े परिश्रम से एक कठिन काम था, एक कठिन साध्य काम था, जिसको कि काशी प्रांत के सहयोग से यह संपन्न हुआ। हम सभी वक्ता आयोजक सबके प्रति आभार ज्ञापित करते हैं और ऐसे ही कार्यक्रम होते रहते हैं। और मैं अशोक जी अपने राष्ट्रीय संगठन सचिव के प्रति आभार ज्ञापित करता हूं कि उनकी प्रेरणा हमको निरंतर मिलती रहती है, इससे यह कार्य काशी प्रांत बहुत बखूबी करता चला जा रहा है। इन्हीं शब्दों के साथ अपने अपने वाणी को विराम दे रहे हैं। भारत माता की जय। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद सर। आरोग्य भारती काशी प्रांत के अध्यक्ष डॉक्टर इंद्रनील बसु जी मुझे दिखाई नहीं दे रहे हैं, कोई बात नहीं। मैं डॉक्टर अवनीश पांडे पूरे आरोग्य भारती काशी टीम की तरफ से इस वेबिनार को सफल बनाने में जितने भी लोगों का प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से सहयोग मिला, मैं आप सभी को हृदय से धन्यवाद ज्ञापित करता हूं और आशा करता हूं इस प्रकार के कार्यक्रम भविष्य में भी आयोजित होते रहेंगे। सिर्फ कार्यक्रम ही नहीं, इस कार्यक्रम के माध्यम से जो भी बातें निकल के आई हैं उसको जन जन तक कैसे पहुंचाया जाए, कैसे लोग उसका पालन करें, ये बहुत आवश्यक है। मैं अपने आरोग्य भारती के संगठन सचिव डॉक्टर अशोक वाचन जी भाई साहब का बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ, जो आपने अपना अमूल्य समय निकाल कर हम लोग को मार्ग प्रशस्त किया है, हमेशा हम लोग को प्रेरणा दिया है, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। हमारे साथ राजकीय स्नातकोत्तर आयुर्वेद महाविद्यालय वाराणसी से प्रधानाचार्य प्रोफेसर नीलम गुप्ता मैम जुड़ी हुई हैं। मैम आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, मैम दोनों दिन इस कार्यक्रम में शुरू से अंत तक जुड़ी रही और बहुत अच्छा लगा मैम। जामनगर से प्रोफेसर कल्पना मैम कल भी जुड़ी थी और आज भी जुड़ी हुई हैं, मैम आपका हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूं। डॉक्टर पवित्र मोहंता जी उड़ीसा पूर्वी प्रांत अध्यक्ष आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद है सर। डॉक्टर रुचि तिवारी मैम, डॉक्टर आशीष गराई, डॉक्टर वीरेन सर, प्रोफेसर ब्रिजमोहन सर, डॉक्टर डी एन शर्मा सर, प्रोफेसर डी एन मिश्रा सर, प्रोफेसर मिथिलेश वर्मा सर, हमारे सचिव डॉक्टर सुनील मिश्रा जी, हमारे काशी प्रांत के अध्यक्ष डॉक्टर इंद्रनील बसु, सह सचिव विपुल नारायण जी, डॉक्टर विवेक सिंह, ऐसे बहुत से लोग जो प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से हमारा सहयोग किए हैं, मैं आप सभी का धन्यवाद ज्ञापित करता हूं। हमारे बीच काशी प्रांत से डॉक्टर मीनाक्षी इस समय जुड़ी हुई हैं। डॉक्टर मीनाक्षी जी, हम आपसे आह्वान करते हैं कि आप कार्यक्रम के समापन के अवसर पे आरोग्य भारती के इस कुमार वृत्त विषय पे आयोजित इस वेबिनार के समापन के अवसर पे शांति मंत्र के साथ इस कार्यक्रम का समापन करें। डॉक्टर मीनाक्षी जी, डॉक्टर मीनाक्षी जी, जब मेरी आवाज जी जी नमस्कार अविनाश जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद, सभी साधु जन को मेरा प्रणाम। और अभी हम लोग शांति मंत्र एक साथ उच्चारित करेंगे। इतनी सुंदर कार्यशाला दो दिन की हुई और उसका हम लोग शांति मंत्र के साथ समापन करते हैं। सभी लोग मेरे साथ साथ बोले, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखाग् भवेत्। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद अवनीश जी, आगे के लिए मैं आपको सौंपती हूँ। जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी को सादर प्रणाम, यथावत गुरुजनों को चरण स्पर्श, धन्यवाद। इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए आप सभी का पुनः बहुत बहुत धन्यवाद।